एक डाउनलोड कर लीजिएगा, CBSE उड़ान पे मेरा एक आया हुआ है, आप करके देख बता दे दीजिएगा, बीच में कभी दे दीजिएगा मुझे। इसको छेड़ दूं? इतना भी नहीं छेड़ना था यार। अब ठीक है, क्योंकि बच्चे ऐसे बैठे ना। यस, अब आप इस तरह से कर लो फोकस की। सो गुड आफ्टरनून, वी आर सपोज टू बी स्टार्टिंग न्यू टॉपिक टुडे, सिंपल हार्मोनिक मोशन, ऑसिलेशन। सो इवन इफ यू हैव समथिंग टू आस्क फ्रॉम द प्रीवियस टॉपिक, लेट्स गिव अ हॉल्ट देयर। इन एनी केस वी विल बी मीटिंग अगेन बिकॉज वी हैव स्टार्टेड, रिमेंबर वी स्टार्टेड फ्रॉम रोटेशनल डायनेमिक्स, मे बी वी आर गोइंग टू डू कपल ऑफ चैप्टर्स फ्रॉम द बैक इन केस इफ टाइम परमिट्स, इवन आफ्टर यू कम्प्लीट योर 11th एनुअल एग्जाम, वंस यू कम फॉर द नेक्स्ट session, so we might devote some time for the remaining chapter. So let's finish waves and oscillation, which would be the last two topics for the class 11. I have to definitely do SHM, but what is the full form of SHM? But I will reach to simple harmonic motion through a concept. I will be trying to first understand what is the periodic motion, and then I will try to understand what is oscillatory motion, and then we reach to simple harmonic motion. So let's try to understand two motions first, periodic and oscillatory motions. We will be able to understand by giving certain examples. You can always give examples from your routine life. For example, if I begin with the periodic motion. So, any motion which repeats itself after certain period of time. There are motions which do not repeat. For example, your school bus once reached to the school after picking you from the bus stop. I don't think that the driver immediately returns it and again comes back to the stop jahan se aapko leta hai. He will never do it. So it's a one way only motion. He might do it, but at the time when the school get dispersed and you are supposed to be coming back. But then that is one kind of motion which does not repeat essentially itself after any period of time. Or if it repeats, it's not necessarily bound to repeat the same path. On the other hand, take example of simple pendulum. No matter whatever amplitude you give to the bob, it is bound to repeat itself. Take example of circular motion. Take the rotation of earth. Okay, all these are repeating itself after certain period of time. And nature is full of such examples. Bus ka to maine ek example aise dete paya, but if you go and observe the natural motions around you, nature given gifted motions, they find that most of the motions are periodic. They repeat themselves after a certain period of time. वो जन्म मरण वाली बात, जैसे हम लाइफ के साथ भी जोड़ते ना, कि जो आया है वो जाएगा ही, आज आए हो कल मर जाओगे एंड देन फिर पैदा होगे. सो दिस इज ऑल्सो पीरियाडिक, समथिंग लाइक दैट. सो मे बी इट्स अ नेचर, क्या पता नेचर ने हमें ये गिफ्ट दिया है. अब तक नहीं पढ़ा, क्योंकि अब तक हम आपको कुछ ऐसा पढ़ाते आए जिसमें हम लोग डिलीवरेटली कंडीशन लगा के मोशन पढ़ाया हमने आपको. फॉर एग्जांपल, सबसे पहली चीज़ जो मोशन में पढ़ाते हैं आपको, वही पॉसिबल नहीं है. सबसे पहले मोशन में आपको लोग यूनिफॉर्म मोशन पढ़ाते हैं, एंड दैट इज़ मोस्ट डिफिकल्ट टू फाइंड, बिकॉज एक्चुअली होता ही नहीं यूनिफॉर्म मोशन. ज़्यादातर मोशन बाई बर्थ, बाई डिफॉल्ट, दे आर नॉन यूनिफॉर्म बाई नेचर, एंड दैट टू नॉन यूनिफॉर्म विद नॉन यूनिफॉर्म एक्सेलेरेशन. वो ना पढ़ाया ना तो उसका इक्वेशन बताया कभी. जो इक्वेशन तीनों पढ़ा आपने, दोज इक्वेशंस आर कम्प्लीटली फेलियर व्हेन यू स्टडी द मोशन व्हिच इज नॉन यूनिफॉर्म विद नॉन यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन. सो आई थिंक टाइम वेरी नाइसली सेट हियर टुडे व्हेन वी स्टार्ट नाउ ट्राइंग टू स्टडी दोज मोशंस व्हिच आर वेरी नेचुरल,
which are beyond that uniformity conditions jo hum logon ne kinematics mein padha tha. Theek hai, we are going to do today. And naturally, we have to set up another equation. Wo sari equations fail ho jayenge. Okay, give other examples of periodic motions. Let's confine to the periodic motions. Anything else? Which? Clock, okay. Anything else? Swing, okay. All are coming from the pendulum family. Anything else? Circular motion, I mean, already told you. Or anything else? Motion of idli. Needle. Okay, needle in the machine. Acha. Okay. ठीक है मान लिया. हाँ मुझे लगा मशीन में इडली हिल रही है. क्या पता क्या पता. एनी अदर एग्जाम्पल. क्या पता होता भी हो अगर इडली बनते हुए देखो तो. होगा हम चाहेंगे तो क्यों नहीं होगा. अब तो मुझे देखना होगा इडली बनती कैसे घर में. ठीक है ओके. और एनी अदर एग्जाम्पल. टीवी सीरियल्स. अब आप कहोगे हम टीवी सीरियल थोड़ी देखते हैं. हाँ वही डोरेमान या पोकेमान वॉट एवर मान. सो दे रिपीट देमसेल्फ. डू दे रिपीट देमसेल्फ आफ्टर सर्टेन पीरियड ऑफ टाइम. तो जैसे आज अगर दोपहर को आया कोई सीरियल तो कल दोपहर को आएगा. बीच में रात आधी रात को तो नहीं आने लगता. ओके चलो अज्यूम कर लेते हैं कि द पब्लिशर्स और आई मीन जो टेलीकास्ट करते हैं दे आर नॉट क्रेजी. वो एक बार एक टाइम के बाद ही देते होंगे. सो वी कैन से दैट सीजंस. अज्यूमिंग दैट वी आर नॉट हार्मिंग द एनवायरमेंट टू मच वी कैन प्रिडिक्ट. दो द सीजनल प्रिडिक्टेबिलिटी हैज ऑलरेडी बीन क्वेश्चंस नाउअडेज बिकॉज ऑफ मैनकाइंड. वी हैव हार्म द नेचर इन सच ए वे दैट नेचर इज गोइंग टू हार्म अस रिवर्ट बैक. दिस इज हैपनिंग बट देन अज्यूमिंग दैट नेचर इज फेथफुल इनफ टू अस seasons repeat itself after a certain period of time. Okay, so you find that nature ke bahut sare examples aise hain jo periodic hain. That means they repeat themselves after a certain period of time. We can call that period as a time period of the motion. Theek hai, is it okay? So if I have to represent any periodic motion as a function of time, I will write x maybe displacement as function of time. And if I want to get the same x again, I will definitely get same x again after adding a time t which happens to be time period. Got it? That means जो t पे था, ठीक है, exactly एक time period अगर मैं और pass कर जाऊँ तो वो चीज़ मुझे दोबारा मिल जाएगी. That keep occurring again and again. Fine? Is it okay? Similarly, if I move on and try to understand the oscillatory motion, all those motions which repeats themselves to and fro. What is the meaning of to and fro? Forth and back. ठीक है, आगे पीछे ऐसे. If they repeat themselves, fine. But then the repetition is done in such a way that it is to and fro to a fixed position called mean position. Then that motion is known as oscillatory. Naturally, it will have a time period. Definitely, every oscillatory motion is going to repeat itself after a certain period of time. So I can say that all the oscillatory motions are periodic. But then reverse is not true. ठीक है, got it? That means some periodic motions are not oscillatory. Circular motion is the good example of that. It is not oscillatory, but it is periodic. इतना समझ में आ गया. इफ आई कन्फाइन माई सेल्फ हियर वॉट मेक्स इट ऑसिलेटरी इट विल बी वेरी इंटरेस्टिंग. देर इज अ फोर्स विच एक्ट्स इन द सिस्टम विच ब्रिंग्स द सिस्टम बैक टू द मेन पोजिशन अगेन एंड अगेन. एंड जस्ट बिकॉज इट इज डूइंग दिस जॉब ऑफ ब्रिंगिंग इट बैक रीस्टोरिंग इट बैक यू कैन कॉल इट रीस्टोरिंग फोर्स. नया नाम नहीं देते.
So every oscillatory motion is complemented by a force, a unique kind of force which is called restoring force. What is the job of this force? To restore the body back to the mean position. अब अगर आपको इतना समझ में आ गया तो ये तो पक्का हो गया कि restoring force oscillatory motion में mean position की तरफ direct होना चाहिए, तभी तो mean position पे लाएगा वो, ठीक है? तो जैसे मान लो मैं यहाँ हूँ, तो restoring force इस तरफ लगना चाहिए, और जब मैं यहाँ आ जाऊँगा तो restoring force, तो restoring force का nature देखना, it is changing its direction, fine, is it okay? अब अगर मैं ये theta मान लूँ और इसको रिजॉल्व करूं, ये वाला कंपोनेंट mg cos theta हो जाएगा, वो टेंशन के अगेंस्ट होगा, और इस वाले कंपोनेंट को क्या लिख सकता हूं, mg थीटा बढ़ाता जाऊंगा, sin theta बढ़ता जाएगा, दैट मींस mg sin theta बढ़ता जाएगा, थीटा बढ़ाने का मतलब डिस्प्लेसमेंट बढ़ रहा है. तो एक और चीज क्लियर हो गई कि इफ आई एम इंक्रीजिंग, एटलीस्ट इस एग्जाम्पल में, पेंडुलम वाले एग्जाम्पल में, इफ आई एम इंक्रीजिंग द डिस्प्लेसमेंट, the restoring force is also increasing. Pata nahi aur case mein hoga ki nahi hoga, let us forget about that. At least pendulum ke case mein this is very much clear that force which I am calling as a restoring force is directly proportional to the displacement. So if I take these two conditions, these two important properties in hand and add these two conditions to oscillatory motion, then automatically we reach to a kind of motion called simple harmonic motion. So simple harmonic motion is, you can note down, simple harmonic motion is an oscillatory motion which satisfies, thoda bada kariyega, which satisfies two conditions. Condition number one, restoring force is directed towards mean position, and condition number two, restoring force is directly proportional to displacement. If these two conditions are satisfied, then the oscillatory motions will be simple harmonic. Fine? Why do you call simple? Why do you call harmonic? That could be a debatable topic, because it doesn't look very simple, though we call simple. It might be very complicated. Aap dekhoge aage aise aise examples hain, kahin koi mug pani mein फ्लोट कर रहा है, कहीं कभी कहते हैं कि अर्थ के डायमीटर के लॉन्ग एक टनल ड्रिल कर दो. अब ये कोई सिंपल बात हुई? बट फिर कहेंगे इफ यू ड्रॉप अ बॉल, प्रूव दैट दैट बॉल परफॉर्म सिंपल हार्मोनिक मोशन. सो इट इज डिबेटेबल, वो एक अलग सब्जेक्ट हो जाएगा. हार्मोनिक का एक हम मीनिंग निकाल सकते हैं. हार्मोनिक वर्ड एक्चुअली गिव्स द फीलिंग ऑफ साउंड, हार्मोनिक. ओके, हारमोनियम वर्ड हैज बीन डराइव्ड फ्रॉम देयर ओनली. सो द हार्मोनिक्स यू माइट लर्न इन नेक्स्ट चैप्टर व्हेन आई विल बी डूइंग वेव्स. हार्मोनिक इज एक्चुअली डिफरेंट मॉड ऑफ साउंड्स, डिफरेंट वाइब्रेशंस ऑफ साउंड्स के फ्रिक्वेंसीज को हार्मोनिक बोलते हैं. फर्स्ट हार्मोनिक, सेकेंड हार्मोनिक, थर्ड हार्मोनिक, फोर्थ हार्मोनिक, nth हार्मोनिक. सो हार्मोनिक तो ठीक है, समझ आता है, रिलेटेड विद द साउंड एंड डिफरेंट मैग्नीट्यूड एंड मॉड ऑफ वाइब्रेशंस. बट व्हाई डू वी कॉल सिंपल, इट इज रियली अ टॉपिक विच कैन बी डिबेटेड. हायर क्लासेस में आप इसी के कॉम्प्लिकेटेड वर्जन्स पढ़ोगे, जिसमें ये हार्मोनिसिटी जो हम यहाँ सिंपल हार्मोनिक के दो कंडीशन पढ़ा के आगे निकल रहे हैं, उसमें आपको और कंडीशंस बता के कॉम्प्लिकेटेड मोशंस भी पढ़ाए जा सकते हैं. ठीक है, जैसे एक डस्ट पार्टिकल है. अब डस्ट पार्टिकल जब वाइब्रेट करता होगा, तो डस्ट पार्टिकल के वाइब्रेशंस में इन्वायरमेंट में बहुत सारे ऑसिलेशंस, बहुत सारे कोलिजन्स होता होगा, और वो कोलिजन उस पार्टिकल को अपने पाथ से डाइवर्ट कर देता होगा. तो इट इज़ वेरी इंटरेस्टिंग कि ब्राउनियन मोशन जो डस्ट पार्टिकल का होता है, किस तरह का मोशन होता है. ठीक है, इज इट सिंपल हार्मोनिक? ऑब्वियसली नॉट, बट देन व्हाट टाइप ऑफ मोशन. सिमिलरली द मॉलिक्यूल और द एटम इनसाइड द लैटिस,
in a very complicated lattice. Simple lattice method, you can still advocate that it is performing simple harmonic motion. But in a complicated lattice where the lattice forces are different and the bond energies are different, surrounded by many atoms of different like, what type of motion that atom performs? ठीक है, तो एटॉमिक ऑसिलेटर करके एक चैप्टर पढ़ाया जाता है हायर क्लासेस में. एटम को एक ऑसिलेटर मानते हैं उसमें, और देन दे डराइव कॉम्प्लिकेटेड हार्मोनिक्स देयर. तो देन देयर एक्चुअली यू अंडरस्टैंड द मीनिंग ऑफ सिंपल हार्मोनिक एंड हायर ऑर्डर हार्मोनिक. अभी मैं छोड़ रहा हूँ उसे. ठीक है, सो इफ आई मूव ऑन देन देयर विल बी अ वेरी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन टू बी आंसर, दैट क्या ऐसे मोशंस भी होते हैं विच आर ऑसिलेटरी बट दे आर नॉट सिंपल हार्मोनिक. क्योंकि अभी तक तो हमने कहा दोज ऑसिलेटरी मोशंस विच सेटिस्फाइज दीज टू कंडीशन. व्हाट अबाउट दोज मोशंस विच आर ऑसिलेटरी बट दे डोंट सेटिस्फाइड? इज इट पॉसिबल टू हैव ऑसिलेटरी मोशंस विच रिमेन्स ओनली ऑसिलेटरी नॉट सिंपल हार्मोनिक? लेट्स ट्राई टू गिव एग्जाम्पल. टेक अ बॉल, क्रेजी बॉल, एंड ड्रॉप ऑन अ सर्फेस. Restoring force is proportional to displacement. Means larger the displacement, larger will be the force. ठीक है, वो मैंने बताया ना, sin theta बढ़ जाएगा, theta बढ़ेगा तो obviously जितना displacement होगा, I can say F is proportional to x. F will be equal to kx या minus kx. अभी minus का मतलब समझाता हूँ. ठीक है, so let's try to understand. एक crazy ball लूँ अगर मैं, we call it crazy ball because its behavior is little crazy. When you drop it from a height, mostly it just comes back to the same height, and sometimes it comes even more than that height because of the constituent rubber being the constituent material. And once it strikes on a hard surface, elastic potential energy is stored there, and therefore normal ball doesn't behave like this. Koi aur ball le lo, so normally it loses some fraction of the energy and therefore it doesn't bounce to the same height. But then if you see the ball performing oscillatory motion, striking the surface and coming back again, okay, have you seen it? But now the only force which is acting here in this example is mg, and if I call this deliberately restoring force, then neither it is directed towards the mean position all the time, nor it is directly proportional to the displacement. Mg remains mg, which is constant. So this example is oscillatory but not simple harmonic. Okay, you can take another example, the same pendulum which I took the previous case. If I allow the pendulum to oscillate in a different different viscous environment, half of the length of the medium is suppose oil, a remaining half is water, and that oil is also having a rising temperature. Niche stove laga ke pani garam kar raha hu, khawala raha hu. So because of that process of boiling water, naturally there is a water current getting generated which is going to be non-uniform because as the temperature rises. So every time the pendulum faces the boiling water, it is going to face the different viscosity of the liquid, and therefore you can't say that every time same environment, every time the same restoring force, every time the forces are going to be different. And therefore the pendulum which otherwise in air jo aap karte ho, which is very simple and which performs simple harmonic motion, becomes a very complicated example. I can say it is going to oscillate, bilkul rukega nahi, but then it is going to be very havered. So this example is oscillatory but not simple harmonic. So all SHM are oscillatory, not simple harmonic. Reverse is not true. As I told you, all oscillatory motions are periodic, but the reverse is not true. So you can write all SHM belongs to category called oscillatory, but the reverse is not true. So should I begin from here? If this is the force, this is the equation. अब यहाँ से मुझे equation निकालना है. I have to find the speed. I also need to find the displacement. So there are two ways. If you are master in calculus, then I can take this as an equation and start moving, and I will reach to velocity and displacement. Because once differentiation of displacement is
velocity, and two differentiation is, so reverse is also true, means one integration of acceleration should give us and another integration should give us. तो एक तो वो तरीका है, ठीक है, वो मैं अभी नहीं कर रहा हूँ क्योंकि उसमें मैं कैलकुलस यूज करना होगा, आसान है हालांकि करना बहुत डिफिकल्ट नहीं है, बट देन आपके सिलेबस में जो है एनसीईआरटी में जो आपको पढ़ाया जाता है, वी हैव टू डू रिवर्स, वी कैन डिराइव द डिस्प्लेसमेंट फर्स्ट फ्रॉम सम अदर रेफरेंस किसी और तरीके से, ठीक है, एंड देन यूज दैट डिस्प्लेसमेंट इक्वेशन टू डिफरेंशिएट वंस एंड फाइंड द वेलोसिटी एंड डिफरेंशिएट ट्वाइस टू फाइंड द एक्सेलरेशन, एंड वंस यू फाइंड द एक्सेलरेशन यू मस्ट रीच टू द सेम रिजल्ट मास से मल्टीप्लाई करके, बिकॉज एक्सेलरेशन टू मास इज द फोर्स, सो फोर्स इज इक्वल टू प्रूव दैट इज इक्वल टू समथिंग इन टू डिस्प्लेसमेंट, हेंस वी प्रूव द सिंपल हार्मोनिक मोशन इक्वेशन. वैसे आइडिया यही है क्योंकि ये इस कंडीशन से निकला, ठीक है, आई कैन कॉल दिस के एज अ फोर्स कॉन्स्टेंट क्योंकि फोर्स को रिप्रेजेंट कर रहा है, रिस्टोरिंग फोर्स को, सो व्हाट इज द यूनिट ऑफ दिस फोर्स कांस्टेंट, न्यूटन पर मीटर, एंड नेगेटिव साइन को ऐसे जस्टिफाई कर सकते हो, एरो लगा दो दोनों साइड, अब नेगेटिव साइन जस्टिफाइड हो जाएगा, देखो कैसे, फोर्स इज अपोजिट टू द डिस्प्लेसमेंट, व्हेन द डिस्प्लेसमेंट इज इन दिस डायरेक्शन फोर्स इज इन दिस डायरेक्शन, व्हेन द डिस्प्लेसमेंट इज इन दिस डायरेक्शन force is in this direction, and it happens always, okay. So this is the standard equation of simple harmonic motion. What I told, which I am not going to do, interesting hai, I can write this as m d2 x by dt square, got it, is equal to minus kx, this is m dv by dt is equal to minus kx, fine. Is it okay? And this m might goes there, dv by dt is equal to minus k upon m x. This is the double derivative, and we need to write multiply this dt goes there, but as long as we do not know what is the function of x as a dt, dx dt ka function kaise hai, time ka function kaise hai, you might not be able to integrate it. You need to know what is the function of x, is it sine function, is it cosine function, it is exponential function, theek hai, isliye udhar nahi ja rahe. Let us now try to take a example of reference circle. Niche le aana sir, alag tarike se equations, aur niche alag tarike se equation derive karte hai, और जहां से रेफरेंस लूंगा दैट इज अ सर्कुलर मोशन, एंड देयरफॉर द सर्किल इज नोन एज रेफरेंस सर्किल. इक्वेशन जो डिराइव करना है हमें वो ये है, एक्स इज इक्वल टू, सॉरी वाई, वाई इज इक्वल टू ए साइन ओमेगा टी प्लस माइनस फाइव, ये ड्राइव करना, दिस इज द जनरल इक्वेशन ऑफ सिंपल हार्मोनिक मोशन. वेयर व्हाट इज वाई डिस्प्लेसमेंट, व्हाट इज ए, व्हाट इज ओमेगा टी, बोलो, नहीं, omega t is the phase, only phase, and out of omega t what is omega, very good, angular frequency, I thought aap angular velocity kahoge, never say this angular velocity, bataunga kyun, angular frequency, and phi is initial phase. Theek hai, so you have to understand the meaning of, ये तो चलो आगे होगा डिस्प्लेसमेंट, एम्पलीट्यूड, एम्पलीट्यूड इज द मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट, बट देन यू नीड टू अंडरस्टैंड द मीनिंग ऑफ फेज एंड इनिशियल फेज, एंड इट्स वेरी इजी टू अंडरस्टैंड वंस यू अंडरस्टैंड द रेफरेंस सर्किल. सो लेट्स ट्राई टू डिराइव दिस रिजल्ट बाय एन एग्जांपल ऑफ सर्कुलर मोशन एंड कॉल दिस एज रेफरेंस सर्किल. ठीक है, एक सर्कुलर मोशन सोचो और यूनिफॉर्म, बिल्कुल यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन,
बताओ यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन की प्रॉपर्टी क्या होती है, बोलो व्हाट रिमेन्स कांस्टेंट, एंगुलर स्पीड, एंगुलर वेलोसिटी एंड लीनियर स्पीड आल्सो, बट वेलोसिटी वेरीज बिकॉज ऑफ द चेंज इन डायरेक्शन. ठीक है, बोले तो नहीं हो. आई कैन से दैट इफ द वेलोसिटी ऑफ द पार्टिकल इज वी एंड आई रिप्रेजेंट लाइक दिस, देन दिस इज द रेडियस से ए एंड दिस पॉइंट हैज अ कोऑर्डिनेट एक्स कॉमा वाई सच दैट दिस लेंथ इज वाई एंड दिस इज एक्स. गॉट इट? एंड इफ दिस एंगल इज थीटा, देन फ्रॉम द डायग्राम वाई इज इक्वल टू ए साइन थीटा, सिंपल ट्रिग्नोमेट्री, एंड एक्स इज इक्वल टू ए. गॉट इट? दिस इज ऑल्सो ए साइन ओमेगा टी एंड दिस इज ए कॉस ओमेगा टी. ये तो एक बार में आ गया, बस फाई का चक्कर है. बट लेट अस लेट मी लिंक की एक्चुअली, ये तो मैंने ट्रिग्नोमेट्री बताई आपकी, मैंने कुछ अभी लिंक नहीं किया. कहाँ सिंपल हार्मोनिक मोशन, कहाँ ये सर्कुलर मोशन, दोनों में कोई रिलेशन भी तो नहीं होता. देखते हैं. ठीक है, इफ आई स्टार्ट राइटिंग द वैल्यूज ऑफ फ्यू थिंग्स ऑन दीज पॉइंट्स, से पॉइंट ए बी सी एंड डी, कैन आई डिवाइड द होल जर्नी इंटू फोर quadrant, and if the total time period of the journey is t, then one quadrant will take away how much time? T by 4. Okay, that means if I start my journey from here and write time t equal to 0, then what is the time over here? T equal to, got it? What is the time here? What is the time here? And what is the time here again? No need to repeat because it's going to repeat itself. So, time का जैसे आपने कर दिया, वैसे ही आप मुझे displacement का करो, y और x का बताओ. What is y over here? Consider y as a displacement, मान लो y के बारे में. So, what is y at A? What is y at B? बोलो. Plus A. What is y at C? Zero again. What is y at D? Minus A. What is y again here? Zero. What is x here? Plus A. What is x here? Zero. What is x here? Minus A. What is x here? And what is x here again? Plus A. Bas ek cheez aur, theta. What is theta over here? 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 And what is theta finally there? Again, 2 pi. That means 2 pi is the repetition. We are going to repeat again. So it's a circular motion, no doubt about it. But my interest now is on x and y and its variation. Forget about circular motion. Let's try to focus on x and y variation. If I keep drawing the y only, just look at this. मेरी तरफ देखो. If I keep drawing y only, maximum, decreasing again, zero, increasing but in negative direction, maximum, okay, then decreasing and ये तो थोड़ा खिचड़ी सा पक गया सर्किल में. अगर मैं इसी को एक लाइन में करूं, एक लाइन में करके यही चीज जो की वही करने जा रहा हूं, आई होप यू आर विद मी. तो अगर मैं वाई की बात कर रहा हूं, वाई यहां ले लूं और यही चीज मैं यहां करूं आपके साथ दोबारा. स्टार्टेड फ्रॉम जीरो, आगे बढ़ो. आपने कहा मैक्सिमम, फिर क्या कहा था आपने, फिर and if I trace, I'm going to get a sine function. Okay, so the y coordinate is actually representing sine function. Similarly, if I draw the x coordinate, it is actually representing cosine function.
And this Y variation here, जो मैंने यहाँ ऐसे ऐसे थोड़ा थोड़ा दिखाया, this Y variation can be beautifully linked and associated with the simple harmonic displacement. Simple harmonic motion का कोई भी example ले लो और उसके displacement के साथ link करता हूँ. चलो spring ले लेता हूँ, pendulum बार बार नहीं. अगर कोई spring है और spring को मैं खींच कर छोड़ता हूँ, मान लो ये spring है और इसको मैं यहाँ tie करके खींच कर छोड़ देता हूँ mass M लगा के. Suppose करो मैंने यहाँ तक खींचा, तो ये displacement हो गया. ठीक है, जब मैं यहां से खींचकर यहां छोड़ूंगा कभी तो वापस आएगा. जब ये वापस आएगा यहां से, अगर मैं जर्नी बिगिन मान लूं t इक्वल टू जीरो, सो व्हाट इज द डिस्प्लेसमेंट? जीरो. अब अगली जर्नी देखो क्या होगा, ये इधर आएगा, कंप्रेस करेगा, एक समय ऐसा आएगा कंप्रेस करके मैक्सिमम यहां तक आ जाएगा, सो आई कैन से दिस इज द मैक्सिमम कंप्रेशन. उसके बाद वापस जाएगा, फिर यहां आएगा, इट विल परफॉर्म. सो अगर मैं इस पर्टिकुलर वाइब्रेशन के डायरेक्शन को एम्पलीट्यूड या डिस्प्लेसमेंट में कन्वर्ट करूं तो कुछ इस तरह से होगा. फ्रॉम हियर व्हेन आई स्टार्ट मूविंग सपोज इन पॉजिटिव डायरेक्शन, इधर वाई पॉजिटिव मान लो, सो इन द बिगिनिंग द डिस्प्लेसमेंट जीरो, आफ्टर सर्टेन टाइम द डिस्प्लेसमेंट बिकम्स मैक्सिमम. व्हाट इज दैट टाइम? टी बाई फोर. आफ्टर देन फॉर सर्टेन टाइम अगेन डिस्प्लेसमेंट बिकम जीरो, सो व्हाट इज दैट टाइम? टी बाई टू. आफ्टर थ्री टी बाई फोर डिस्प्लेसमेंट अगेन बिकम्स मैक्सिमम बट इन नेगेटिव. After the again t by 4, that is time t, we got the displacement back to 0. So the variation of y here, incidentally, is just like variation of sine function. So this circular motion, which is yes a circular motion, I am forgetting now the circular motion, if I find myself only looking at y coordinate, then the variation of y coordinate over here is representing the displacement of any simple harmonic motion. So there is no harm to take the y from here and say that that y is representing the simple harmonic motion displacement. ठीक है, तो ले लेता हूं, इसको हटा देता हूं. So let us take y as displacement of simple harmonic motion. तो y क्या था? A sine, ये इक्वेशन आ गया. ठीक है, टी की अलग अलग वैल्यू रखते जाओगे, वाई की अलग अलग वैल्यू आती जाएगी. फाइन, इज इट ओके? नाउ थीटा कैन बी अज्यूम टू बी फेज हियर. नाउ द मीनिंग ऑफ फेज, गूगल मीनिंग, लिटरल मीनिंग टाइप करके देखोगे अगर गूगल में, तो फेज का मतलब निकलता है, बोलो कभी तो किया होगा, फेजेज, बढ़ता बच्चा, बच्चे बढ़ते, फेजेज, स्टेजेस. ठीक है, सो इट्स एग्जैक्टली द सेम मीनिंग हियर. दीज आर द स्टेजेस. थीटा इज रिप्रेजेंटिंग द स्टेजेस ऑफ द ऑब्जेक्ट एंड करस्पॉन्डिंग टू एवरी स्टेज वाई इज इट स्पेसिफिक. सो आई कैन से दिस पर्टिकुलर ओमेगा टी विच इज थीटा इज स्टेज और फेज. बट नाउ द फेज इज हैविंग प्रोडक्ट ऑफ टू क्वांटिटीज, ओमेगा एंड टी. तो गलती से भी अगर ओमेगा को मैं एंगुलर वेलोसिटी कह दूंगा तो दुनिया को एक गलत मैसेज जाएगा, क्या कि सर्कुलर मोशन से आ रहा है. तो मैं सर्कुलर मोशन को भूलना चाहता हूं, इसीलिए मैंने तारीफ की आपकी जब आपने कहा एंगुलर फ्रीक्वेंसी. आई वॉन्ट टू फॉरगेट सर्कुलर मोशन, बिकॉज सर्कुलर मोशन का कुछ लेना देना ही नहीं है. मैं तो वाई के वाई पे चिपक गया इस समय. सो डोंट से ओमेगा एज एंगुलर वेलोसिटी, कॉल एंगुलर ओमेगा एज एंगुलर फ्रीक्वेंसी. मीनिंग कैसे निकाल सकते हो? ओमेगा को 2 पाई बाई टी लिख सकते हो, 2 पाई बाई टी को 2 पाई न्यू लिख सकते हो. सो न्यू बिकम्स द फ्रीक्वेंसी, ये रियल फ्रीक्वेंसी है, तो ओमेगा इज रिप्रेजेंटिंग द रियल फ्रीक्वेंसी, कॉल इट एंगुलर फ्रीक्वेंसी. ठीक है, सो ओमेगा इज एंगुलर फ्रीक्वेंसी, टी इज द इंस्टेंटेनियस टाइम. इतना समझ में आ गया? अब फाइव मैं इंट्रोड्यूस कर रहा हूं, जो प्लस माइनस फाइव वो समझाता हूं. वॉट इफ द पार्टिकल डज नॉट स्टार्ट फ्रॉम ए, ये तो ए से स्टार्ट के लिए इक्वेशन है. इफ इट डज नॉट स्टार्ट फ्रॉम ए, सपोज इट स्टार्ट्स फ्रॉम बी, देन व्हाट इज वाई इन द बिगिनिंग? इफ इट स्टार्ट्स फ्रॉम बी देन इज इट नॉट वाई इज ए? सो टी इक्वल टू जीरो पे वाई इज ए. आई एम सॉरी, आई एम नॉट गेटिंग टी इक्वल टू जीरो, वाई इज ए दिस इक्वेशन. सो इफ इट स्टार्ट्स फ्रॉम दिस पॉइंट, आई नीड टू डू समथिंग हियर, फेज का कुछ करना होगा ताकि मुझे t इक्वल टू जीरो पे क्या मिल जाए, y इक्वल टू a. अब क्या करना होगा, आपको खुली आंखों से दिखाई दे रहा क्या करना होगा, यहां थे अब यहां हो,
स्टेज में कितना आगे बढ़ गए, पाई बाई टू, तो आगे बढ़ गए, इसको मैथमेटिकली कैसे लिखोगे, बढ़ जाओ आगे फिर. सो आई एम नाउ इन एडवांस फेज में प्लस, इन एडवांस इन फेज बाय हाउ मच, पाई बाई टू. अब किसी दिन आप बोलो सर डी से स्टार्ट होता तो आई विल से माइनस पाई बाई टू, क्योंकि आप एडवांस जाने के बजाय पीछे जा रहे हो, मैं क्या करूं. सो फेज कैन बी पॉजिटिव एंड नेगेटिव. और इतना समझ में आया. अब ये पाई बाई टू जरूरी नहीं पाई बाई टू हो, ये तो कुछ भी हो सकता है, ठीक है. एंड देयरफॉर द मोस्ट जनरल इक्वेशन इज प्लस माइनस फाइव. सो दिस इक्वेशन बिकम्स द मोस्ट जनरल इक्वेशन ऑफ सिंपल हार्मोनिक मोशन, हेंस डिराइव्ड, लॉजिकली प्रूव्ड. वाई इज इक्वल टू ए साइन ओमेगा टी प्लस माइनस फाइव बाई टू, ठीक है. व्हाट इज, इफ फाइव इज द इनिशियल फेज, इफ इट इज देयर टेक इट, इफ इट इज नॉट देयर टेक इट टू जीरो, ठीक है. कभी भी आप जीरो से लेकर चल सकते हो, प्रोवाइडेड फेज दिया है इनिशियल फेज जीरो. अगर नहीं दिया है तो जो दिया होगा ले लेंगे, ठीक है. अब कभी कभी आपके बोर्ड एग्जाम में, स्कूल के एग्जाम में क्वेश्चन आता है, आपको ये इक्वेशन जो मैंने लिखा ये इक्वेशन दे देंगे और सर्किल बनाने को कहेंगे, और रिवर्स भी क्वेश्चन आता है, सर्किल दिखा देंगे, कहेंगे इस सर्किल को देख के इक्वेशन लिखो. आई होप कर लोगे आप. तो पहले मैं इक्वेशन लिख रहा हूं, सर्किल बनाओ. सो दिस इज द इक्वेशन, इसका सर्किल बना के दिखाओ. 20 सेंटीमीटर साइन 60 टी माइनस पाई बाय 6. ड्रॉ द रेफरेंस सर्किल ऑफ दिस इक्वेशन. हरी अप, ड्रॉ अ रेफरेंस सर्किल ऑफ दिस इक्वेशन. 2 मार्क का क्वेश्चन है एनुअल एग्जाम में. 1 मिनट ज्यादा नहीं लेना चाहिए 2 मार्क के क्वेश्चन में. बनाओ, आधा मिनट हो गया. फटाफट देखो चीजें दिया है, 20 दिया हुआ है ए, ठीक है. सर्किल बनाओ, रेडियस दिया हुआ है, ओमेगा दिया हुआ है, इनिशियल फेज दिया हुआ है, माइनस साइन बता चुका हूं अभी अभी. आ गया, सर्किल बन गया. रेडियस क्या लोगे, 20, कहां से स्टार्ट करूं, टी इक्वल टू जीरो यहां लिख दो, ठीक है. एरो ऐसे मार्क कर देना, चलना आपको एंटी क्लॉकवाइज ही है. अभी मैं क्लॉकवाइज का अलग सेंस बताता हूँ, क्या क्लॉकवाइज से क्या होगा, बट ये क्लॉकवाइज चलना है और ये 20 मार्क कर देना है, ठीक है. इज इट ओके, दिस इज द सिंपल रेफरेंस सर्किल फॉर दिस गिवन इक्वेशन, माइनस पाई बाई 6. अच्छा यहाँ नहीं, सॉरी, टी इक्वल टू जीरो यहाँ नहीं, सॉरी, पाई बाई 6 का कितना होता है, 30 डिग्री. सो दिस इज 30 डिग्री एंड टी इक्वल टू जीरो, सॉरी, ठीक है. यहाँ से स्टार्ट होगा क्योंकि pi by 6 is not pi by 2, pi by 6 is the initial phase and pi by 6 happens to be how much, 30 degree, ठीक है. is it okay, omega आप ऐसे लिख दो, omega 60 दिया हुआ है यहाँ पर, that's it, 60 meter per second, 60 per second, second minus 1, fine. is it okay, now see in trigonometry the clockwise movement, you say me, clockwise movement is positive or negative? And anti-clockwise? Theek hai. So the negative sign and the anti-clockwise and clockwise need to be associated. If it is always anti-clockwise then it is always plus from here. But if suppose yahi sign mein yahan clockwise de diya hota, so a negative sign might have been put over here because sin minus theta is minus sin theta, got it. So that negative clockwise jo aapne kaha, that surface appear as a surface outside the whole equation, theek hai. To dhyan se dekhna, ye arrow bhi important hai, matlab agar main ek circle banata hu, chalo batao ab main circle, ab equation likho, main circle de raha hu.
इसका इक्वेशन लिखो. T इक्वल टू जीरो इज हियर एट 150 डिग्री. An arrow is this. Omega. Omega ले लो. Omega 20 second minus 1. बोलो y इज इक्वल टू माइनस 10 सावाश साइन 20 टी माइनस 150 डिग्री कन्वर्ट कर लेना. कितना? वेरी गुड. नॉट डिफिकल्ट थिंग टू अंडरस्टैंड. ठीक है. Now, since we got the displacement in our hand, we can differentiate it once and find the velocity and twice to find the acceleration. Let's do that. Let's differentiate this equation to find the velocity and acceleration. Pehle velocity. Velocity of SHM. dy by dt. Tell me. Differentiate karo. Y aapko pata hai. डिफरेंशिएट करके बताओ. ए ओमेगा कॉस ओमेगा टी प्लस माइनस फाइव यही होगा. आता डिफरेंशिएशन. साइन का कॉस हो गया. साइन के अंदर जो फैक्टर था उसका मैंने जो टी के साथ था उसको बाहर ले लिया. बाकी तो कांस्टेंट है. कैन आई राइट दिस एज ओमेगा स्क्वायर रूट ऑफ वन माइनस साइन स्क्वायर ओमेगा टी प्लस माइनस फाइव. दैट मीन्स ए आई मीन ए ए ए दैट मीन्स दिस इज ए ओमेगा दिस इज वन माइनस वाई स्क्वायर अपॉन ए स्क्वायर. दैट मीन्स दिस इज ओमेगा ए स्क्वायर माइनस वाई स्क्वायर. सो द स्पीड ऑफ एनी एस एच एम इज गिवन एज ओमेगा ए स्क्वायर माइनस वाई स्क्वायर. Got it? So what is V max? Maximum speed? When it going to happen? Very nice. When y is equal to 0. Okay? That means where? At mean position. When V is minimum? So when it is going to happen? Achcha? Achcha? And that speaks that both extreme, positive extreme as well as negative extreme. ठीक है? Fine? Got it? Okay. If I differentiate one more time, I get acceleration. If I differentiate one more time, I get acceleration. So acceleration is dv by dt. That is d2y upon dt square. Come on, differentiate. Cos omega t ka differentiation, minus sin omega t. Omega will come out. So this become minus a omega square sin omega t plus minus phi. Now a sin omega t plus minus phi is y. So this is minus omega square y, which is d2y by dt square. Very good. I have reached to the same result which I started. I started with force is equal to minus k into displacement. I have to just multiply by mass now. I get the LHS as a force. So mass se multiply kar do. If I multiply by mass, this equation becomes m d2y by dt square is equal to minus m omega square y. ठीक है. सो फोर्स इज इक्वल टू माइनस के वाई. तो आई कैन राइट के एज एम ओमेगा स्क्वायर. समझ
something which you need to always remember. K is m omega square. What is K? Force constant. What is m? Mass of the particle performing SHM. And what is omega? Angular frequency. Very important relation in SHM. Where is the acceleration maximum? Jaise we bataya tha, batao. Where is the acceleration maximum? To my utter surprise, it is maximum when the velocity is zero. Okay? It is very difficult to understand in kinematics term. But here it is coming. So let us memorize it. Ki acceleration wahan zero hai, jahan displacement maximum hai. Okay? Or acceleration wahan, acceleration wahan maximum hai, jahan displacement zero hai. Or jahan displacement maximum hai. Main kya bol raha hu? Dubara bolta hu. Jahan velocity maximum hai, wahan acceleration minimum hai. Aap sahi bol raha hu. Is it okay? If somebody gets K equal to something, so you can always write K equal to omega square, so omega can be calculated, and omega is 2 pi by T, therefore T can be calculated. So this could be a very line of treatment for the numerical problem whenever we have been asked to find the time period. Somehow if we can find K, okay, we already know K equal to what? M omega square, so time period can be calculated. So, job will be, task will be to find K. Kisi tarike se K nikalne, har given example mein, to time period aa jayega. Theek hai? Is it okay? Now, see children, I have brought some examples for you. Achha, before I do that, let me do the total energy also. Total energy, time to find the total energy of simple harmonic motion. How to write total energy? Kinetic plus. So see, total energy is going to be constant. Write kinetic energy plus potential energy as total energy. So E total as KE plus PE. Now KE is half MV square and PE is half KY square. Theek hai? Half m, v ka formula nikala tha, omega square a square minus y square plus half k y square. K is m omega square, so half m omega square a square minus half m omega square y square plus half m omega square y square. And therefore, this is half m omega square a square, which is constant. So, total energy of simple harmonic motion remains constant. Two conclusion. One, if I differentiate total energy with respect to time, I must always get zero. Point number one, because it is not varying. Point number two, if I draw graph between E and say displacement, so graph is going to be got it? So, this one is KE because kinetic energy is maximum at mean position and the dotted line is PE and the straight line is TE. So, straight line which is constant always is total energy. One parabola, dotted parabola is representing potential energy and the straight line parabola is representing the kinetic energy. Now let's take examples which I need to do today and next class, including next class. These examples I think we must cover. So write down the examples of simple harmonic motion. So I have brought four type of pendulum for you. Okay, I will be doing covering since it is not in CBSE, but JEE normally has all these coverage. So pendulum, simple pendulum, physical pendulum, conical pendulum, torsional pendulum. Okay, you can note down. I hope आपको पता होगा, simple तो पता ही है, physical swing, झूला है, that's example of physical pendulum, because simple pendulum is actually not possible to constitute, किताब में लिखा है, simple pendulum is the pendulum
which is suspended, where the mass is suspended with a massless thread. So how can you suspend a mass with a massless thread? So normally we end up constituting simple pendulum by this condition that let the mass suspended is very, very small and let the mass of the thread is negligibly small. Okay? Rest, any pendulum can be physical pendulum, calendar, even the wall, take any huge mass and suspend with any huge rope and oscillate it, that will be example of physical pendulum. So swing is therefore the very good example of physical pendulum. What about conical pendulum? Conical? Same simple pendulum behaves like conical if you don't oscillate it on the linear path. If you rotate it, okay, if you swing it on a circular motion, then the bob performs a cone and therefore the pendulum becomes conical pendulum. It will be interesting whether this pendulum happens to be SHM or not, wo baad mein karenge abhi. But that pendulum is known as conical pendulum, where the bob is moving in a circle and the thread and the bob together makes a right circular cone. What about torsional pendulum? Take the pendulum bob in your hand and rotate it, I mean twist it, marodo or marod ke chhod do. ठीक है, नॉर्मल थ्रेड से तो नहीं होगा, लेकिन अगर मोटी सी रस्सी हो या दुपट्टा हो अगर आपका, ठीक है, दुपट्टे से कोई चीज अगर बांध कर रहा, दुपट्टे में आराम से ट्विस्टिंग हो जाती है, तो वो ट्विस्टिंग और रीट्विस्टिंग होती रहेगी. सो दैट इज कॉल्ड टॉर्सनल पेंडुलम. ठीक है, वो चपाती वाले आटे वाले के साथ तो आराम से हो जाता है, जो अनलेई बनाते उसके साथ. तो ये करना है मुझे चारों. देन स्प्रिंग मास सिस्टम, यू माइट हैव सीन रेनॉल्ड पेन. बचपन में हम लोग पेन के साथ जब भी कभी प्रेस करते थे, पेन ऊपर आता, कभी कभी तो खाली समय बैठ के वही टिक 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 करते रहते थे. सो दैट स्प्रिंग एक्चुअली हैज गॉट एन ऑसिलेटरी मोशन इफ यू जस्ट गिव इट्स, इवन द स्प्रिंग बैलेंस, इवन द सोफा सेट, ठीक है, इवन दैट हैज गॉट स्प्रिंग्स देयर. सो स्प्रिंग एक्चुअली परफॉर्म अ सिंपल हार्मोनिक मोशन. वी नीड टू प्रूव इट. दैट इज गोइंग टू बी डन बाय द स्प्रिंग मास सिस्टम. आई विल बी ट्राइंग टू ऑल्सो कवर अप कॉम्बिनेशन ऑफ स्प्रिंग्स, सीरीज एंड parallel, and also I will touch upon combination at some angle, springs when they contact themselves at some angle, neither series and parallel. So, do spring aise aur teesra niche latka diya, and then we have to see that ki how to find the time period. Okay, good analytical question based on that. So, that's it. Next is tunnel drill along dia or the cord of earth. Dia is in your CBSC syllabus, but it will be very interesting to understand that what happens if we drill a tunnel along the cord of earth. Will the time period remain the same? Does the oscillation of the mass hypothetically, chalo koi baat nahi, real count karne ja raha itna mehnat ki earth ke andar diameter drill karne ki himmat kiski hai, bhasm ho jayega. But then if we imagine that somebody does it and does once by along the diameter, next by cord, then what is the difference? Okay, that is very interesting. We'll be karenge. And then oscillation of a cylinder over the surface of a liquid. ठीक है, नहाते समय आप मग्गा पानी बकेट के ऊपर रख के, आप अगर मान लो नहा रहे हो, गाना वाना गा रहे हो नहाते समय, तो ऐसे हल्का सा मग्गा प्रेस करके छोड़ दो, तो दैट कम्स अप एंड डाउन, इट परफॉर्म सिंपल हार्मोनिक मोशन. वी कैन फाइंड द टाइम पीरियड. सिमिलरली द ट्यूब, जो लाइफ सेविंग ट्यूब या लाइफ सेविंग गार्ड्स जो होते हैं, पानी में डाल दो, दैट ऑल्सो the simple harmonic motion. We can find the time period of that also. Oscillation of a liquid column in a U-tube. In chemistry lab, you might have seen while performing the titration, okay, burette, pipette, U-tube. So if you put a liquid in a U-tube and blow from one limb and then release, the liquid might rise to the other limb and then falls, and it performs simple harmonic motion. We have to prove that and find the time period. Then oscillation of a ball in the neck of a cylinder, cylindrical neck bottle. It's a question in NCERT. I don't know practically, aap agar kabhi kar sako to ghar mein agar koi lamba neck ka koi bottle mile, jiska gardan lamba ho, usme koi plastic ka ball agar fasa do, koshish karna ball ka jo dia hai wo neck ke size ke barabar ho, and then you press it and release it, it performs simple harmonic motion. मैंने एक दो बार कोशिश किया था, अंदर ही घुस गया था, वो फिर बाहर नहीं आया.
तो उसके लिए नेक का लंबा होना बहुत जरूरी है और द फ्रिक्शन विच ऑफर्स द नेक टू द बॉल दैट शुड बी एज स्मॉल एज पॉसिबल. सो इट शुड बी एयर टाइट नो डाउट अबाउट बट इट शुड नॉट बी वेरी टाइट एज वेल अदरवाइज द ऑसिलेशन इज नॉट पॉसिबल. लिटिल डिफिकल्ट प्रैक्टिकली टू हैव बट देन थियोरेटिकली वी कैन गो ऑन एंड प्रूव इट दैट दिस परफॉर्म सिंपल हार्मोनिक्स दिस सिंस इज इन द एनसीईआरटी सो वी विल बी डूइंग इट. देन द लास्ट वन या और भी ये देखें जितना भी लिखा है सारा करा देंगे. सर नीचे नीचे दिखाइएगा और ऑसिलेशन ऑफ अ डाइप नहीं क्या है ये नहीं है. अच्छा नहीं इसको लिख लो बच्चे लिख लो इसे ऑसिलेशन ऑफ अ डाइपोल इनसाइड अ यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक ऑब्लिक मैग्नेटिक फील्ड. ऑसिलेशन ऑफ अ डाइपोल इनसाइड अ यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक ऑब्लिक मैग्नेटिक फील्ड. ये क्लास ट्वेल्थ में करोगे कोई बात नहीं ट्वेल्थ में तो आ ही गए कुछ महीने की बात है तो आई विल डू इट ऑल्सो. नेक्स्ट नेक्स्ट पेज सर नेक्स्ट पेज. हाँ इसको हटा दो. हाँ लिख लिया सबने. अच्छा रुक जाओ जनता कह रही अभी लिखी नहीं जनता के साथ चलना है जल्दी करो. बस हो गया. अरे स्लो गए पुराने बट पिछले साल ही सही थे नए साल आते ही स्लो गए. ओके नेक्स्ट पेज. हाँ जी बिल्कुल. लिखा नहीं ठीक तो उसका किया हुआ तुम्हारे काम आ जाएगा. फोटोकॉपी कर लूँगी तो एग्जाम में फोटोकॉपी करके सबमिट कर दोगे आप आंसर से. डिजिटलाइज्ड बच्चे डिजिटल टेक्नोलॉजी. हाँ इसके ऊपर आइएगा इसको एक बार और उल्टा कर दीजिए. दो बार उल्टा मीन सीधा. हाँ जी ये क्या है ऊपर वाला इतना ही है. नहीं ये भी कुछ है यार अपोजिटली रोटेटिंग सिलेंडर नहीं आ रहा नीचे. अच्छा चलो मुझे याद है आप लिख लो. हाँ मैं लिखा तो मैंने ही है. ऑसिलेशन ऑफ अ प्लैंक दिस हैज बीन आस्क वंस इन जेई. ऑसिलेशन ऑफ अ प्लैंक केप्ट ओवर प्लैंक वुडन प्लैंक केप्ट ओवर टू अपोजिटली रोटेटिंग सिलेंडर्स केप्ट ओवर टू अपोजिटली रोटेटिंग सिलेंडर्स. ऑसिलेशन ऑफ अ प्लैंक केप्ट ओवर टू अपोजिटली रोटेटिंग सिलेंडर्स. एंड देन दिस वन ये तो दिख ही रहा है लिख लो. ऑसिलेशन ऑफ अ पुली अटैच्ड विद अ स्प्रिंग. देयर कुड बी टू डिफरेंट वे. वन इज व्हेन द पुली इज हैंगिंग एंड अनदर इज व्हेन द पुली इज फिक्स. Oscillation of pulley attached with a spring. And the last one is oscillation of a dielectric slab between the two plates of a parallel plate capacitor. Capacitor is the topic of class 12th.
So I will do it assuming that you all are being promoted to class 12. No, sir. You don't give me heart attack. You must be passed. I say, kya baat? So we have to write a common question, which is a common question for all the 10 problem. So all the 10 problem has a single question, and I will do all the 10 problem under that question. So question likho, prove that prove that oscillation of simple pendulum, prove that oscillation of a simple pendulum is simple harmonic, and hence find its time period. Is simple harmonic and hence find its time period. Alag alag example mein sirf example badlega, baki question yahi rahega, theek hai. So let's do it. See how we'll do it. Example would be given to you. You have to find out the restoring force from where that you have to begin. So restoring force har case mein alag alag hoga, theek hai. Ab is case mein jaise us bataya tha main abhi thode pehle, what is the restoring force? Mg sin theta, where this angle is theta. So if I write restoring force as mg sin theta, put a minus sign by your own, apni taraf se laga do, kyunki last mein minus aana hi hai. So if this is minus mg theta, under which condition theta is very very small, then if this is y and this is l, length of the pendulum, then angle is equal to arc upon radius. So theta would be y upon l, got it? So this is minus mg upon l y. If I compare this result with the standard equation, that was f is equal to minus kx minus ky. So got k. So recognize what is k here. K is coming out to be, acha ek minute, yahan tak pahunchne ke baad pahla part aapne kar diya. What was the first? Prove that the given example. Ye aane ka matlab hua ki this is S.H.M. kyunki I told you this, ye equation wahi valid hai jab S.H.M. hoga. To maine ye equation nikal diya, that means I have proved that the given example belongs to S.H.M. theek hai. Iske baad agar nahi bhi karke aate ho tab bhi agar 3 number ka question, 1.5 number mil jayega aapko. Waise iske baad kuch tough bachta nahi hai. Dekhna k nikal lo, mg by l. Waise k hota kya hai? mm cancels, omega, yahan omega kya aaya? Root, isse t aa gaya, hence proved, hence we got the time period 2 pi root l by g. ठीक है, आसान है. कुछ क्वेश्चंस कभी कभी आउट ऑफ द बॉक्स एग्जामिनर आपको पूछेंगे जब आपका प्रैक्टिकल हुआ होगा.
मैं भी पूछता जब मैं टीचर था तो जैसे बच्चे से पूछते थे कि बेटा डिस्प्लेसमेंट अगर अभी मान लो एक्स है इसको हमने 2x कर दिया तो टाइम पीरियड पे क्या इफेक्ट होगा तो कुछ बच्चे बहुत सोच समझ के आंसर देते थे सर डबल हो जाएगा तो आंसर इज टाइम पीरियड कोई इफेक्ट नहीं होगा क्योंकि टाइम पीरियड डिस्प्लेसमेंट पर डिपेंड नहीं करता अगर ये ज़्यादा हो जाएगा तो ज़्यादा टाइम लेगा लेकिन स्पीड भी तो बढ़ जाएगी इसलिए ज़्यादा टाइम मत सोचो उतना टाइम लगेगा ठीक है और कभी कभी पूछते हैं व्हाट इज द इफेक्टिव लेंथ व्हाट इज द लेंथ ऑफ द पेंडुलम यहाँ पर लेंथ जो है इट इज कॉल्ड इफेक्टिव लेंथ सो व्हाट इज द लेंथ ऑफ द पेंडुलम द लेंथ ऑफ द थ्रेड प्लस रेडियस ऑफ द बॉब ओके इफ इट इज नॉट अ बॉब सपोज इट इज अ स्टोन जिगजैग स्टोन देन फ्रॉम द सेंटर ऑफ मास टिल द पॉइंट ऑफ सस्पेंशन दैट इज द इफेक्टिव लेंथ अब मान लो बच्चा इंटेलिजेंट है हर क्वेश्चन बताता जा रहा है तो टीचर को भी कभी कम्प्लेक्स हो जाता है कि यार तो मेरा हर क्वेश्चन बताते जा रहा तब फिर ढूंढ के टफ वाला ले आते हैं तो ऐसे पूछते थे अच्छा बेटा एक बात बता अगर ये पेंडुलम जो है हमने एक बड़ा सा रोप लिया और हाथी लटका दिया तो बताओ जरा क्या होगा तो बच्चे को बोलना चाहिए कि सर दिस विल नो मोर बी अ सिंपल पेंडुलम एंड द फार्मूला विल नॉट बी वैलिड ठीक है अब और गुस्सा आया उसे सब बता दिया आपने फिर और बढ़िया क्वेश्चन ओके इफ सपोज द बॉब हैज अ होल एट द बॉटम एंड द बॉब इज हॉलो स्फेरिकल हॉलो बॉल फुटबॉल एंड द फुटबॉल इज फिल्ड विद वाटर एंड द बॉल हैज अ फुटबॉल हैज अ होल एट द बॉटम एंड देन इट इज ऑसिलेटेड एंड देन टेल मी व्हाट विल हैपन टू द टाइम पीरियड अब बढ़िया टफ वाला क्वेश्चन आ गया फिर जेई लेवल का क्वेश्चन आ गया अब थोड़ा सोच लेते हैं ठीक है थोड़ा सा दिमाग लगा लो कोई बात नहीं नाउ थिंक ऑफ व्हाट विल हैपन क्वेश्चन इज वी हैव अ सिंपल पेंडुलम व्हिच एक्चुअली कंस्टिट्यूट अ फुटबॉल एंड इट इज हॉलो सो इट हैज बीन फिल्ड बाय वाटर देयर इज अ होल एट द बॉटम एंड द ऑसिलेशन इज बीइंग डन स्लोली एंड स्लोली एज द बॉल इज ऑसिलेटिंग ड्रॉप बाय ड्रॉप द वाटर इज पोरिंग आउट व्हाट विल हैपन टू द टाइम पीरियड ऑफ द सिंपल पेंडुलम पहले इंक्रीज फिर डिक्रीज एंड इट विल बी फाइनली कमिंग टू द रिजल्ट विच वी कैलकुलेट बाय अज्यूमिंग एज इफ द होल बॉल इज हॉलो ठीक है गुड आंसर बट कुड यू एक्सप्लेन हाउ जैसे जैसे पानी खाली होगा सेंटर ऑफ मास नीचे शिफ्ट करेगा इमेजिन जब आधा भरा होगा तो सेंटर ऑफ मास किधर होगा एटलीस्ट सेंटर पे तो नहीं होगा नीचे होगा सेंटर से इसका मतलब सेंटर से नीचे होने वाला सिलसिला तब शुरू हो गया था जब पहली बूंद गिरी थी ठीक है तो अब बूंद बूंद करके पानी बाहर गिर रहा है और सेंटर ऑफ मास धीरे धीरे नीचे आ रहा है नीचे वहां से कहां से सेंटर से अब आधा भरा था तो ऑब्वियसली क्या अब आधा के बाद जब फिर से नीचे ड्रॉप बाय ड्रॉप गिरेगा तो एक समय कभी तो ऐसा आएगा जब स्फीयर पूरा खाली होने वाला आखिरी बूंद गिर रही होगी तो अब आखिरी बूंद जब गिरेगी तो सेंटर ऑफ मास कहां पहुंच जाएगा सेंटर पे अब ये जादू तो होगा नहीं इसका मतलब सेंटर पे पहुंचने का सिलसिला बीच में कहीं से शुरू हुआ होगा ठीक है कहां से शुरू हो गया डिबेटेबल है उससे मत जाओ मैं तो लॉजिकली स्ट्रांग हूं इसलिए लॉजिकली समझाता हूं हर चीज तो क्या हुआ होगा पहले वो सेंटर से नीचे गया सेंटर ऑफ मास फिर कहीं से वापस आना शुरू होगा एंड जब आखिरी बूंद गई होगी बाहर तो सेंटर पे आ जाएगा दैट मींस द टाइम पीरियड विल फर्स्ट इंक्रीज बिकॉज लेंथ इज इंक्रीजिंग एंड देन डिक्रीज ठीक है अब फुल मार्क्स दे देगा बहुत इंटेलिजेंट बच्चा है ओके सो आई मूव ऑन चिल्ड्रन एनी अदर क्वेश्चन हाँ एक बार पूछा था मैंने पूछा था एक बार कि इफ आई प्लॉट अ ग्राफ बिटवीन टी स्क्वायर एंड एल व्हाट विल बी द शेप ऑफ द ग्राफ टी स्क्वायर एंड एल स्ट्रेट लाइन बट इफ आई प्लॉट अ ग्राफ बिटवीन टी एंड एल देन It's not going to be a straight line. It is going to be a curve, exponential graph. Okay? Because T and L, actually L power half. So it is exponential. T square L will have a straight line. If T square is on Y axis, L is on X axis, what the slope will represent? Slope of the graph. T square by L? The slope of the graph will represent what? Soch mein pad gaye. T square y axis below and L on this axis, straight line. Slope kya represent karega?
slope will be t square by L. This is going to be t square is 4 pi square L by G. So t square by L will be 4 pi square by G. So the slope is going to represent 4 pi square by G. Got it? Now pi square is G, because pi is 3.14, square of 3.14 is 9.86. Approximately. So that means if you are doing this experiment, time nahi hai, toh aaj main cheating sikha deta hoon. Theek hai? Isko cheating kahna bhi mat kabhi, this is called smartness. Agar mere graph ka slope 4 aa raha hai, toh pakka G jo aayega usse 9.8 aayega. Ab 4 nahi aa raha, teacher chillaya ja raha hai, जल्दी सबमिट करो, जल्दी सबमिट करो, तो क्या करना है? चार स्लोप का एक लाइन ड्रा कर देना. चार स्लोप का लाइन ड्रा करना कितना आसान है. वाई अपॉन एक्स 4 रखना है, ठीक है? क्योंकि अगर चार स्लोप की आप लाइन ड्रा करोगे तो लाइन के ऊपर आप पॉइंट्स मार्क कर सकते हो, कुछ कुछ इधर उधर कर देना हल्का सा, इनके कोऑर्डिनेट पढ़ के टेबल बना के कोऑर्डिनेट लिख देना. नहीं, ऑनलाइन हूं, पूरा भारतवर्ष देख रहा है, इसलिए चीटिंग बताना सही नहीं है बच्चों को. लेकिन सर्टेन वर्क नीड टू बी डन स्मार्टली. हाँ, बाद में क्लास के बाद, क्योंकि ये चीज रिपीट करना खतरे से खाली नहीं है. बट ये डिजिटल जमाना है, स्मार्ट होना कोई बुरी बात नहीं है. बेहतर ये होगा कि आप स्मार्ट बनकर लॉजिकली डिफेंड कर सको अपने आप को, ठीक है? क्योंकि इसमें मैंने जो किया इसमें कुछ गलत कुछ भी नहीं है, सिर्फ ये है कि टाइम नहीं है. अब वो उस प्रोसीजर से तुम्हें 3 पीरियड और देना पड़ेगा, कहां दे पाओगे फिर? ठीक है, फाइन, इज इट ओके? आगे बढ़ते हैं. फिजिकल पेंडुलम, नेक्स्ट इज फिजिकल पेंडुलम. क्वेश्चन वही रहने दो, सिर्फ सिंपल पेंडुलम की जगह फिजिकल पेंडुलम कर दो बस. फिजिकल पेंडुलम, एनी, आई टोल्ड यू, एनी ऑब्जेक्ट, जिगजैग ऑब्जेक्ट इफ यू सस्पेंड. अरे ये तो कुछ जानवर बन गया. हाँ, नेवला, तू तो कहेगी नेवला. तुझे पहचान में वो जल्दी आ गया. बट एनी वे, इट इज जस्ट अ जिगजैग ऑब्जेक्ट. दिस इज अ पॉइंट ऑफ सस्पेंशन, पॉइंट ऑफ सस्पेंशन. ओके, दिस इज द सेंटर ऑफ मास. सो वेट इज एक्टिंग फ्रॉम द सेंटर ऑफ मास. लेट द डिस्टेंस बिटवीन पॉइंट ऑफ सस्पेंशन एंड सेंटर ऑफ मास इज डी. ठीक है, इफ आई ऑसिलेट, इफ आई डिस्टर्ब इट एंड रिलीज इट फ्री, इट विल परफॉर्म सिंपल हार्मोनिक मोशन. प्रूव करना है, प्राइमरली इट इज गोइंग टू ऑसिलेट, ये तो क्लियर है. बट वेदर दिस ऑसिलेशन इज सिंपल हार्मोनिक और नॉट, वी हैव टू प्रूव इट. एंड हाउ टू प्रूव इट, वी विल रीच टू एन इक्वेशन विच विल बी एफ इक्वल टू माइनस समथिंग इन टू डिस्प्लेसमेंट. एंड वंस वी रीच देयर, वी कैन कंपेयर विद स्टैंडर्ड इक्वेशन, वी फाइंड ओमेगा एंड वी फाइंड द टाइम पीरियड. करें, मेरे लिए 2 मिनट का काम है, आप देखते जाओ कैसे कर रहा हूं मैं. इस mg को अगर मैं ये थीटा मान लूं, ठीक है, इस mg को रिजॉल्व करके 2 कंपोनेंट में कर सकता हूं मैं, एक इस तरफ और एक इस तरफ. इफ दिस इज थीटा, दिस विल बी आल्सो थीटा. mg cos थीटा, mg sin थीटा. सो इट्स वेरी सिंपल, रिस्टोरिंग फोर्स इज माइनस एम जी साइन थीटा. दिस इज माइनस एम जी थीटा, माइनस एम जी थीटा इज, इफ दिस इज द डिस्प्लेसमेंट, सो थीटा विल बी वाई बाई डी, वाई अपॉन डी. वॉट इज डी हियर? डिस्टेंस बिटवीन सेंटर ऑफ मास एंड पॉइंट ऑफ सस्पेंशन. सो दिस इज माइनस एम जी अपॉन डी y, hence proved that given example is simple harmonic motion. And if I write omega, straight away omega batao kya aa raha, root g by d, kyunki mm to kat jayega, theek hai? Aur agar g by d omega hai to t kya ho gaya, 2 pi root
डी बाई जी. अब एक एक लिटमस टेस्ट हो जाए आप लोगों का. इंटेलिजेंट इंटेलिजेंट कितने बच्चे बैठे हमारे सामने और ऑन द लाइन बच्चे भी सुन रहे हैं. सपोज करो इसकी मोमेंट ऑफ इनर्सिया निकालनी है. लटका भी दिया, ऑसिलेट भी कर दिया, रोटेट भी कर रहा है. तो अगर कोई रोटेट कर रही बॉडी तो मोमेंट ऑफ इनर्सिया तो होगी होगी, ठीक है. ऐसे तो निकाल नहीं सकता, नेवला बना के कैसे निकालूँ मोमेंट ऑफ इनर्सिया, ठीक है. क्योंकि मोमेंट ऑफ इनर्सिया के लिए फॉर्मूले हमें जो बताए गए हैं वो ऐसे स्ट्रक्चर के लिए हैं जो सिमेट्रिकल होते हैं, ठीक है. एम आर स्क्वायर, टू बाई फाइव एम आर स्क्वायर, ब्ला ब्ला. अब इसका कैसे निकालें? सो आई एम टेलिंग यू हाउ टू फाइंड द मोमेंट ऑफ इनर्सिया इनडायरेक्टली बाय यूजिंग दिस SHM टेक्निक, ठीक है. आसानी से निकल आएगा. इफ आई फॉरगेट अबाउट दिस मेथड एंड इफ आई रादर देन गोइंग बाई फोर्स इज इक्वल टू restoring force, if I torque as a torque is equal to restoring torque, then can I write the same equation as restoring torque is equal to, come on, ये जो mg है, इस mg का इस point of suspension एक perpendicular distance होगा, ये d sin theta होगा, so I can write force into mg into d sin theta as a torque, ठीक है, so mg d sin theta, got it? वेरी गुड. चल भाई तू यहां माइनस टॉर्क इज आई अल्फा माइनस एम जी डी थीटा फॉर साइन थीटा इक्वल टू थीटा, थीटा बीइंग वेरी स्मॉल. अल्फा इज डी टू थीटा बाई डी टी स्क्वायर, डबल डिफरेंशिएशन ऑफ द एंगुलर डिस्प्लेसमेंट इज इक्वल टू माइनस एम जी डी अपॉन आई थीटा, which is the equation of simple harmonic motion, ठीक है. Acceleration is equal to something into displacement, this something has to be omega square. आप चेक करो, इसके पहले जब मैंने किया था याद होगा, पहले acceleration आया था, बाद में m से मल्टीप्लाई किया था, तो acceleration क्या आया था? माइनस ओमेगा स्क्वायर इंटू डिस्प्लेसमेंट, दैट मीन्स आई हैव गॉट ओमेगा स्क्वायर हियर. सो ओमेगा इज वॉट एम जी डी अपॉन आई एंड देयरफॉर टी इज वॉट 2 pi root I upon M G D. Why I said litmus paper and why I said intelligence? Because intelligent लोग वही तो होते हैं जो किसी problem को solve करते हैं. हमारे पास कुछ measurable चीजें थी यहाँ पर और कुछ ऐसी चीज पूछी गई जो कि out of the box बिल्कुल. Moment of inertia कैसे निकालूं मैं इसका? अब देखो measurable चीज क्या थी मेरे पास? ये तो मैं आराम से measure कर सकता हूँ, ठीक है. Center of mass पता लगाया सकता है. सेंटर ऑफ मास के अलग टेक्निक होते हैं पता लगाने के. मुझे इसके बीच का गैप डी पता है. मैंने इसको ऑसिलेट किया और एक स्टॉप वॉच लेके टाइम पीरियड निकाल लिया. चलो ठीक है, 20 ऑसिलेशन का टाइम निकाल लिया, जो आया 20 से डिवाइड कर दिया, एवरेज निकाल लिया, एरर कम हो गया, ठीक है. टी आ गया, डी आ गया, एम जी आई, आई कैन बी कैलकुलेट. So moment of inertia which seems to be almost impossible to calculate for such a nevela kind of object can easily be calculated. Interesting. Next one. Should I rub it? वैसे randomly बन गया था, इतना अच्छा art नहीं मेरा. दोबारा कहोगे बनाने को तो अमीबा बन जाएगा. क्वेश्चन रिमेन सेम. ओके, जस्ट चेंज द सिंपल पेंडुलम की जगह कॉनिकल पेंडुलम.
SHM क्या पता हो क्या पता ना हो देखता हूं चलो जी रिजॉल्व द टेंशन इनटू टू कंपोनेंट टी कॉस थीटा एंड टी साइन थीटा ठीक है नाउ टी कॉस थीटा बैलेंसेस एमजी एंड टी साइन थीटा इज एक्टिंग टुवर्ड्स द सेंटर बट दिस डजंट हैपन टू बी ऑसिलेटरी मोशन सो सिंस इट इज नॉट ऑसिलेटरी आई एम सॉरी आई नीड नॉट टू अननेसेसरली वेस्ट माई एनर्जी to prove it simple harmonic because I remember that only oscillatory motions happens to be simple harmonic. So I will simply say that this example is not simple harmonic. But since it is oscillatory time period must exist. Oscillatory motions happens to be periodic. So see how to find time period. This T sine theta which is acting towards the center is acting as a centripetal force. So what is that centripetal force otherwise? T sine theta is mv square by samajh aaya? Because it is not oscillatory and no simple harmonic motion can be non-oscillatory. How means? ये ऐसे से चल रहा है ये हाथ मेरा ऑसिलेटरी कैसे हुआ टू एंड फोर ये ऑसिलेटरी हो सकता है ठीक है अब हाउ का मतलब मुझे तो ड्रामेटिक बनना ही पड़ेगा तुम्हें बताने के लिए ठीक है सो अरे इतने क्वेश्चन एक साथ कहाँ है अच्छा अच्छा नहीं नहीं मैं आई एम ऑलवेज इंटरेस्टेड मुझे बल्कि आज लग रहा था कि लोग क्वेश्चन नहीं क्यों पूछ रहे हैं लेकिन सडनली इतना देख के घबरा गया ओके तब तक मैम अपना होमवर्क कर रही है तब तक हम क्लास वर्क करते हैं टी साइन थीटा इज एम वी स्क्वायर बाय आर ठीक है टी कॉस थीटा इज इफ आई डिवाइड then sin theta upon cos theta is tan theta so tan theta is mm cancel v square by rg what is r r is l sin theta l is measurable theek hai kyunki thread to thread ki lambai to pata hi hoti hai so I can write this as v square upon l sin theta into g equal to tan theta Got it? Since I know now V, I can find the time period. दोनों divide कर दिया tan theta आ गया ठीक है What is time period? T is equal to 2 pi R by V. That is 2 pi. L sin theta upon V. V यहां से क्या आ रहा है L tan theta sin theta G under root ठीक है So under root of L tan theta sin theta G. ये tan theta में sin theta छिपा हुआ है तो ये sin square होके sin को cancel कर रहा है तो बचा क्या अच्छा root L से root L cancel हो सकता है तो आ गया 2 पाई रूट एल कॉस थीटा अपॉन जी हम तो धीरे धीरे ही चल रहे हैं अच्छा हम जल्दी हैं ओके यहां तक ठीक था आप कहां तक हमारे साथ थे यहां कोनिकल जब लिखा तो साथ थे ठीक है उसके बाद कोनिकल बनाया तो साथ थे ये टी साइन थीटा टी कॉस थीटा यहां बताया नहीं मैंने डिवाइड किया मैंने ठीक है डिवाइड करके यहां आ गया अब मैं जानता हूं टाइम पीरियड क्या होता है सर्कमफेरेंस अपॉन वेलोसिटी 2 पाई आर बाई वी कर दिया आर को एल साइन थीटा कर दिया वी यहां से निकाल लिया वी क्या आ रहा है एल साइन थीटा जी टेन थीटा वो रख दिया अब टेन थीटा में मैंने कहा साइन थीटा है तो साइन थीटा इंटू साइन थीटा साइन स्क्वायर थीटा हो गया स्क्वायर रूट के बाहर आया साइन थीटा ऊपर साइन थीटा था कैंसिल कर दिया नीचे वन अपॉन जो कॉस थीटा था कॉस थीटा ऊपर लेके चला गया कॉस थीटा स्क्वायर रूट में है
ये रूट एल, ये एल कैंसिल होगा, रूट एल बचेगा, इसका मतलब ऊपर रूट एल कॉस थीटा बचा, नीचे सिर्फ जी बच गया था, इसलिए इफ थीटा इज जीरो इट बिकम सिंपल पेंडुलम, बिकॉज सिंपल पेंडुलम में ये वाला एंगल नहीं होता है सिंपल पेंडुलम में, ठीक है, वो फिर थीटा जीरो का मतलब ये हुआ कि वो कोण बना ही नहीं रहा है वो लीनियर पाथ में. सो टू पाई रूट एल बाई जी, इफ थीटा इज 90 डिग्री इट विल नो मोर बी अ कोन ऑल्सो, इट विल बी अ फ्लैट सर्कुलर मोशन. ओके, उसका टाइम पीरियड कितना आ रहा है, इन्फिनिटी आ रहा है, बिकॉज cos 90 नहीं कितना जीरो आ रहा है, हाँ cos 90 इज जीरो, टाइम पीरियड जीरो. इसका आने का मतलब ये हुआ कि ये एक्चुअली पॉसिबल ही नहीं है कि तुम किसी भी थ्रेड को कितनी भी तेज़ घुमाओ कभी भी कोई भी थ्रेड हॉरिजॉन्टल नहीं हो सकता, टेक्निकली रॉन्ग है ये. दिक्कत हो रही है तो एक लाइन लगेगा, एक मिनट लगेगा समझाने में कैसे. अगर मैंने कर भी लिया हॉरिजॉन्टली, कर लिया मान लो किसी दिन, तो इसका जो वेट होगा बॉल का वो बैलेंस किससे होगा, वो तो अनबैलेंस हो गया, क्योंकि जो आउटवर्ड फोर्स सेंट्रीफ्यूगल फोर्स उसने तो टेंशन को बैलेंस कर लिया, व्हाट अबाउट वेट. अगर अनबैलेंस फोर्स बच गया तो फिर रुक कैसे सकता है यहां पर ये. हाँ पॉसिबल क्या है बताता हूं, ये पॉसिबल है क्योंकि अब क्या होगा, वेट इस टेंशन के किसी एक कंपोनेंट से, अब टेंशन का दूसरा कंपोनेंट एम वी स्क्वायर बाय आर से बैलेंस होगा, ये टेक्निकली काइनेटिक्स के एंगल से पॉसिबल है. सो नोबडी कैन, चाहे कोई कितना भी धुरंधर हो, पावरफुल हो, नोबडी कैन स्टार्ट रोटेटिंग अ बॉल बाय टाइंग अप विद अ थ्रेड एंड मेक इट कंप्लीटली हॉरिजॉन्टल. And that is why the result is showing you zero time period. That's not practically possible. Let me take questions one by one. Why first time period will increase and then decrease? Oh, good. I think aap mein se kisi ne samjhaya tha. Because the center of mass, when the drop comes out, will first goes down. And then at the time when the last drop comes out of the ball, the center of mass will definitely be back to the center. That is why it happens like that. Dr. Amit, sir, from Varanasi, my hometown. Then, why conical pendulum is not simple harmonic motion? I told you because it is no more oscillatory. So, how can it be simple harmonic? Explain all the pendulum once again. Arey bhaiya, aisa na karo yaar. Namaskar. Aisa na karo. Explain all the pendulum to nahi. Main abhi ek pendulum aur karne ja raha hu. I am going to constitute the longest pendulum of this world. I am going to do it. I guarantee that this is the longest pendulum in the world. Koi nahi bana sakta. Mere alawa. Haan, aapke samne karunga abhi. Explain all the pendulum once again. Sorry, sir. Please go through the lecture once again on YouTube. You might find that it's not that difficult. I hope you'll understand. Simple harmonic motion is a misnomer. अब ऐसे ऐसे क्वेश्चन पूछेंगे कि हमें समझ नहीं आएगा तो कैसे बताऊंगा. मिजनोमर, आई हैव नॉट हर्ड द वर्ड बिफोर. सर हु इज दैट फेलो, राजीव सर प्लीज एक्सप्लेन द मीनिंग ऑफ मिजनोमर, देन आई विल बी एबल टू मे बी हाईलाइट दैट व्हाट यू आर आस्किंग. व्हाई डी यू बाई डी टी इज जीरो, कहां लिया था मैंने डी यू बाई डी टी जीरो, अच्छा हाँ ये तो बताया भी था, क्यों लिया था बताओ आप में से, बिकॉज इट इज कॉन्स्टेंट एंड कॉन्स्टेंट का डिफरेंशिएशन विद रिस्पेक्ट टू एनी वेरिएबल इज ऑलवेज जीरो. ये द स्मॉल टी वॉज द इंस्टेंटेनियस टाइम एंड कैपिटल टी वॉज द टाइम पीरियड. क्वेश्चन जब आए ना उसी समय फ्लैश क्या करो, क्योंकि हमारा भी फ्लैश नहीं जा पाता कभी कभी पीछे. ओके एक और पेंडुलम करते हैं, एज आई टोल्ड यू लॉन्गेस्ट पेंडुलम ऑफ द वर्ल्ड. Let's constitute the longest pendulum of the world and prove that time period of such a pendulum is 84 minute. ठीक है? 84 minute. Let's try to find out. अब इसके लिए दिमाग से टेंशन निकाल दो कि कौन चढ़ेगा, कौन बांधेगा, कितने ऊपर जाएंगे, वो आपका हेडक नहीं है. एटलीस्ट मैं आपको नहीं भेजने वाला. ठीक है? तो जिसको मर्जी उसको चढ़ा दो, जिससे ज़्यादा दोस्ती उसी को चढ़ा दो उल्टे सेंस में. ठीक है? ताकि वापस, हाँ वापस ही ना आए वो.
और ऊपर जाकर किसी बहुत हाइट पे किसी पेंडुलम को बांधकर लटका देते हैं, ठीक है, इज इट ओके, और अर्थ पे सारा इलाका खाली कर देते हैं क्योंकि इतना पेंडुलम बड़ा सर लटकाया है, उसको ऑसिलेट करना भी पड़ेगा, तो ये बिल्डिंग सिल्डिंग सब हटाना पड़ेगा क्योंकि मैं नहीं चाहता कि मेरा पेंडुलम जाके किसी ट्रक से या किसी गाड़ी से या किसी बिल्डिंग से टकराए, एकदम बिल्कुल खाली इलाका, बिल्कुल पापा का क्षेत्र है, और देन वी ऑसिलेट इट। इस तरह से कंसेप्ट को ध्यान में रख के लेट अस ट्राई टू कंस्टिट्यूट द लॉन्गेस्ट पेंडुलम ऑन द सर्फेस ऑफ अर्थ, राइट डाउन लॉन्गेस्ट पेंडुलम एंड इट्स टाइम पीरियड। लॉन्गेस्ट पेंडुलम एंड इट्स टाइम पीरियड, वो भी सर के क्वेश्चन से मुझे याद है, मैं इसको छोड़ने वाला था क्योंकि मुझे लगा पूरा पेंडुलम रिपीट करने से अच्छा है लॉन्गेस्ट पेंडुलम बना देते हैं। सो लेट अस कंसीडर दिस एज अर्थ सर्फेस, ठीक है, इट्स अर्थ सर्फेस, फॉर पेंडुलम एंगल टेकिंग एंगल इज स्मॉल इज माई लिमिटेशन, वाई, बिकॉज विदाउट टेकिंग एंगल इज स्मॉल प्रॉब्ली आई माइट नॉट बी एबल टू प्रूव दिस टू बी सिंपल हार्मोनिक, सो फॉर मेकिंग सिंपल दैट मीन्स आई एम नॉट ओनली डूइंग इट हियर, आई ऑल्सो रिक्वेस्ट ऑल द चिल्ड्रेन वेन यू परफॉर्म इन लेबोरेटरी डू नॉट हैव अ गाला टाइम एंड फन टाइम देयर, कि पेंडुलम लिया और गुस्से में यूं झटके मार दिया, पता लगा पूरा यूं कर रहा है और बोले टाइम पीरियड निकाल रहे हैं, जी कभी 9.8 नहीं आएगा, लेट इट बी वेरी डेलिकेटली डिस्प्लेस्ड बिकॉज द कैलकुलेशन विच आई डिड हियर अज्यूमिंग थीटा थी वेरी वेरी स्मॉल, ठीक है, 30 डिग्री तक अलाउड है क्योंकि मैं शायद बता चुका हूं आपको 30 तक ये अप्रोक्सीमेशन चलता है साइन थीटा इक्वल टू थीटा, ठीक है, इज इट ओके। वैसे भी अगर बहुत तेज ऑसिलेट कर दोगे तो आप ऑब्जर्व करना, बजाय ये स्ट्रेट लाइन में आने के ये वैसे गोल गोल घूमने लगता है पेंडुलम, तो इट रिमेन्स रादर देन रिमेनिंग सिंपल पेंडुलम इट बिकम्स ऑटोमेटिकली कॉनिकल पेंडुलम। रादर आई विल सजेस्ट कितना भी गर्मी हो फैन वगैरह ऑफ करके और कोशिश करना पेंडुलम सस्पेंड करते समय सस्पेंशन पॉइंट पे दोनों तरफ ऑब्स्टेकल आइडेंटिकल होना चाहिए, जैसे धागा लो अगर ऐसे लपेटते हो इस पर तो ये रॉन्ग मेथड है, तो शायद आपके लैब में लैब असिस्टेंट सर ने एक कॉक दिया हो, कॉक के अंदर एक होल हो, होल में थ्रेड डाल के ऐसे करना, ठीक है, क्योंकि अगर मैं ऐसे लपेट के कभी धागा रखूंगा तो एक तरफ तो धागा ओपन होगा और एक तरफ वो इसे बांधेगा, तो ऑब्स्टेकल अलग अलग हो गया दोनों एक्सट्रीम पोजीशन की तरफ, सो द टू एक्सट्रीम विच हैपन्स टू बी नॉर्मली आइडेंटिकल इज नो मोर आइडेंटिकल, तो कभी भी टाइम पीरियड सेम नहीं आएगा या फिर जी इक्वल टू 9.8 नहीं आएगा। Means a name given to something which has a characteristic in contrast to its name. क्या बात है, आज तो राजीव सर आज फुल फॉर्म है बिल्कुल। Mesonometer means a name given to something, let me understand, which has a characteristic in contrast to its name. Okay, हाँ समझ आ गया। जैसे एक बच्चा कोई पैदा हुआ और बिजली चली गई तो उसका नाम रख दिया बिजली बाई, तो आते ही पता लगा जैसे पता हो बिजली चली उसका नाम, तो मतलब कुछ करेक्टरिस्टिक ऐसा शो करे वो कि अपने नाम के अगेंस्ट हो। अरे एग्जांपल तो एग्जांपल होता है, हमें क्या करना है, ठीक है, एग्जांपल समझने के लिए होता है। तो सर का अब क्वेश्चन क्या था, सर रिपीट द क्वेश्चन अगेन देन आई कैन से दैट मेसोनोमीटर। अच्छा SHM सिंपल हार्मोनिक मोशन, हाँ यस सर इट इज मिजनोमर, इफ यू आस्क दिस आई थिंक इट इज नो मोर सिंपल, इट इज नेवर सिंपल एंड हार्मोनिक आई टोल्ड यू द नेम डराइव फ्रॉम सम अदर कंसेप्ट, इट इज नो मोर, एवरी सिंपल हार्मोनिक मोशन इज नेवर सिंपल, इट इज एक्चुअली नॉट सिंपल एट ऑल, हाँ तभी तो मिजनोमर हुआ, अगर सिंपल होता तब मिजनोमर थोड़ी होता, ठीक है सर, लेट अस कंफाइन हियर, इधर आ जाओ, सपोज दिस इज द सेंटर ऑफ अर्थ, सो दिस डिस्टेंस इज रेडियस, इट इज ऑफ अर्थ, एज आई टोल्ड यू हाइट पे किसी भी हाइट पे पेंडुलम लटका दिया मैंने, मान लो ये है, ठीक है, लेंथ एल है, लुक एट द लेंथ ऑलमोस्ट एज इक्वल टू द रेडियस, दैट मीन्स अ लॉट ऑफ हाइट, ठीक है, इफ आई ऑसिलेट द पेंडुलम एंड इट राइजेस हियर, suppose this angle is theta, in which direction mg acts in which direction, downward means what,
अब तो बोलना होगा ना, इज इट डाउनवर्ड यू आर टॉकिंग अबाउट? सो आउट ऑफ दिस टू एरो विच एरो इज गोइंग टू रिप्रेजेंट एम जी? वेरी गुड. नॉर्मली मैं अब तक डायग्राम में ये रिप्रेजेंट करता आया था, सिचुएशन बदल गई, कंसेप्चुलाइज करोगे तो ये एम जी अब नहीं होगा, ठीक है, ये एम जी होगा. इसका मतलब ये एम जी का कुछ कंपोनेंट होगा. फाइन, इफ दिस इज एल्फा, दिस विल ऑल्सो बी एल्फा. सो दिस इज एम जी कॉस एल्फा बेटा. ये mg, ये mg का दूसरा कंपोनेंट है. आई वॉज थिंकिंग कि एंगल क्या लें. mg मैं सोच रहा था mg का वो कंपोनेंट कौन सा हो, बट बिफोर दैट व्हाट इज दैट, ऐसे प्रेस करना मेरी वाली बोलेगी. सो दिस इज वाई, आप तो हर बात पे हंसते हो यार. घर वाले कहते हैं जोकर ही करने जाते हो, पढ़ाने जाते हो. ओके, एल, आई वॉज थिंकिंग हाउ टू राइट एम जी, कंपोनेंट ऑफ एम जी अक्रॉस दिस. दिस इज, इफ दिस इज एल्फा, दिस इज थीटा, वॉट विल बी दिस एंगल, दिस टोटल एंगल, ये बता दो. अगर ट्रायंगल का थोड़ा ज्ञान बचा हो तो एक्सटीरियर एंगल इज सम ऑफ द टू इंटीरियर एंगल. सो दिस विल बी थीटा प्लस. सो अब एम जी को इस तरह से रिजॉल्व करता हूँ जैसे नॉर्मली हमने एम जी को किया था. एम जी का ये वाला कंपोनेंट हो जाएगा एम जी कॉस थीटा प्लस एल्फा. और जिसको हम रिस्टोरिंग फोर्स कहते आए हैं वो वाला कंपोनेंट क्या होगा, एम जी साइन थीटा प्लस एल्फा. ठीक है बिल्कुल एग्जैक्टली पेंडुलम जैसा है, लेकिन कंटेक्स्ट थोड़ा सा बदल गया. नाउ आई एम ट्राइंग टू रिजॉल्व कीपिंग द अर्थ इन पिक्चर एंड देयरफॉर डिवाइडिंग द एम जी द वे इट डिजर्व टू बी. इफ आई मूव ऑन फर्दर, व्हाट इज द रिस्टोरिंग फोर्स हियर, एम जी साइन थीटा प्लस एल्फा इज रिस्टोरिंग फोर्स. गॉट इट? फाइन. वहां जब हमने थीटा अज्यूम किया था स्मॉल, तो यहां तो अज्यूम करना ही पड़ेगा क्योंकि लुक एट द हाइट, कोई कितना भी डिस्प्लेस कर ले अगर बहुत हाइट होगा तो थीटा इज नेग्लिजिबली स्मॉल. सो साइन थीटा प्लस एल्फा कैन बी रिटन एज थीटा प्लस एल्फा. नाउ थीटा प्लस एल्फा अलग अलग केस में वाई के टर्म में एक्सप्रेस करो. ऊपर वाले केस में अगर मैं थीटा लिखूं तो एंगल इज इक्वल टू आर्क अपॉन रेडियस से थीटा इज वाई अपॉन एल. और नीचे वाले केस से अगर मैं एक्सप्रेस करूं तो वाई अपॉन आर. तो मैं माइनस एम जी वाई बाहर लूंगा, यह आ जाएगा वन अपॉन एल प्लस वन अपॉन आर. गॉट इट? वेरी गुड. माइनस एम जी वन अपॉन एल प्लस वन अपॉन आर वाई, हेंस प्रूव्ड दैट दिस एग्जाम्पल इज सिंपल हार्मोनिक. आपने ये हेडिंग डाल दिया था ना, पेंडुलम ऑफ लॉन्गेस्ट हाइट, लॉन्गेस्ट लेंथ. ठीक है, इतना ठीक है. नाउ कैन यू रिकॉग्नाइज ओमेगा स्क्वायर? G 1 अपॉन L प्लस 1 अपॉन R, ठीक है, स्क्वायर रूट. एंड देयरफॉर व्हाट इज T? 2 पाई रूट कैसे करें?
ये एक्चुअली ऐसे लिख लेंगे आर प्लस एल अपॉन एल आर, तो ये आर प्लस एल अपॉन एल आर जी होगा, तो नेचुरली एल आर जी अपॉन एल प्लस आर। सो इस एल आर जी नहीं, नीचे नीचे एल आर जी जाएगा ना फिर, लेकिन मैं टाइम पीरियड लिख रहा हूँ, ओमेगा नहीं लिख रहा हूँ, रेसिप्रोकल कर दूंगा ना, तो क्या बात है, आज तो पहली बार पूरी क्लास बोल रही है। मैं तो बहुत कोशिश करके थक गया। क्या बात है, मजा आ गया है तो। सारे बोल रहे, सारे बोलो भाई। ओके, If I divide by L, both numerator and denominator, R upon G 1 plus, ताकि झगड़ा झंझट ना हो किसी से मेरे को, इसलिए लंबे पेंडुलम की बात अगर मैं करूंगा तो I will take L tending to infinity. ठीक है, नहीं तो कोई कह सकता है मैं आपसे भी बड़ा बना गया हूं, तो इफ आई टेक एल इन्फिनिटी हियर आर बाई एल विल बी जीरो एंड देयरफॉर, थैंक यू सर, फॉर एल टेंडिंग टू इन्फिनिटी आई गेट टी एज टू पाई रूट आर बाई जी, वेयर आर हैपेंस टू बी रेडियस ऑफ अर्थ, आर हैपेंस टू बी रेडियस ऑफ अर्थ विच इज 6400 किलोमीटर, 6.4 into 10 power 6 meter. If I write that and cancel pyar se agar if I cancel root g to pi, because root g is going to be almost same as the pi, then I get here 2 into 6.4 into 10 to the power 6. Got it? Now 6.4 into 10 power 6 ko main agar 64 into 10 power 5 likh dun to 8 bahar aa jayega. So this is 16 root 10 into 10 to the power 2 second. Itna aaya samajh mein? Now this is in second. If I divide by 3600, nahi, hour mein nahi karna, minute mein karna. If I divide by 60, I get in minute. Ye aap karo mere liye. The same result you divide by 60 and please tell me how many minutes you are getting. My memory goes back, jab maine पहली बार इसको किया था मुझे अभी भी याद है रिजल्ट 84 मिनट के आसपास आना चाहिए, देखो कितना आता है, रूट 10 कितना लोगे, 3.16 ले लो रूट 10, रूट 10 इज 3.16, अभी तो टाइम है ना, आधा घंटा भी, अरे वाह, चलो चलो फिर तो और अभी आगे हम और करेंगे। कितना है बेटा, शाबाश, खुश कर दिया, बहुत बढ़िया। सो द लॉन्गेस्ट पेंडुलम ऑन द सरफेस ऑफ अर्थ विल हैव अ टाइम पीरियड इक्वल टू 84 मिनट। अगर एमसीक्यू क्वेश्चन कभी आया तो याद रखना इस रिजल्ट को। अब यार ये तो भैया थोड़ी देर पहले मैंने एकता देखी थी आपके अंदर।
अब मैं क्या करूं? कोई बात नहीं, दोबारा कर लेना. लेट्स मूव ऑन. पेंडुलम इज ओवर. हाँ तभी तो हाँ, फिर तो वही आएगा. स्मार्ट वर्क. बगल वाला भी तो पागल थोड़ी, उसने किया है तो उसी का ले लो कितना जितना आया हो. नेक्स्ट एग्जांपल क्या था? व्हाट वाज नेक्स्ट एग्जांपल? व्हाई एल इज निगलेक्टेड? व्हाई एल इज निगलेक्टेड? एल तो निगलेक्ट किया नहीं मैंने. आई हैव टेकन एल इन्फिनिटी. आई हैव नॉट निगलेक्टेड एल. सी अगेन. सो बाय टेकिंग दैट लिमिट एल टेंडिंग टू इन्फिनिटी, एल ऑटोमेटिकली गोज ऑफ. ओके, व्हाट वाज नेक्स्ट एग्जांपल? टॉर्सनल बचता अभी. टॉर्सनल ओके, फिजिकल हो गया, कॉनिकल भी हो गया. टॉर्सनल पेंडुलम. क्वेश्चन रिमेन सेम. टॉर्सनल पेंडुलम, वी हैव टू प्रूव दैट दिस हैपेंस टू बी If I rotate it, twist it, okay, and release it, it is going to perform simple harmonic motion. This thread will be made up of a material. Let us assume that the material is made up of with such a molecular structure that it retwists itself. It is not made up of the material jo ek bar agar jaise aluminium wire ki tarah nahi hai ki ek bar yahan kar diya to seedha hota hi nahi. ठीक है, इट इज गोइंग टू गो बैक, दैट इट हैज एनफ इलास्टिसिटी इन इट. अज्यूमिंग दिस रीस्टोरिंग टॉर्क, सिंस रोटेशन हो रहा है इसलिए टॉर्क की बात कर रहा हूं. रीस्टोरिंग टॉर्क हियर कैन बी रिटन एज माइनस सी थीटा, वेयर सी इज टॉर्सनल कॉन्स्टेंट. टॉर्सनल कॉन्स्टेंट विच डिपेंड्स अपॉन द नेचर ऑफ द मटीरियल. Nature of the material. Torque is I alpha. So I alpha is minus C theta, and therefore alpha is minus C upon I into theta, and therefore we have proved that the given example belongs to simple harmonic. Now by comparing I get omega square. So what is omega? Root C upon I. And therefore, this is 2 pi by t as well. And therefore, what is t? 2 pi root I upon c. So, if you know the moment of inertia, if you know the torsional constant, you can find the time period. What was the next example? Does it matter whether I suspend the spring vertically or keep on a horizontal table? This is the question. Might be asked by the examiner also in your school exam, practical exam. Does it matter whether you suspend a spring vertically or keep on a table? As far as the time period is concerned, the answer is no. Time period will remain same, but yes, it does matter in terms of the mean position. In vertical case, the mean position actually shifts from the natural length by how much? Mg by k, because once it goes down in equilibrium, the spring force, which is kx, will be equal to weight of the mass, and therefore mg is equal to kx. And therefore, x is equal to mg by k. So this is the only difference you need to write somewhere. Then I move on. For a vertical spring, the mean position of oscillation. For the vertical spring, the mean position of oscillation happens to be. Mean position of oscillation happens to be. Mg by k below. Below the natural length of the spring. Mg by k below the natural length of the spring, whereas for a horizontal spring the mean position is always at the natural length, whereas for a horizontal spring the mean position is always at the natural length.
for a horizontal spring, mean position is always at the natural length. Okay, children, restoring force. Restoring force, in any case, if I displace it further by y, that is going to minus ky. That means d2y by dt square is equal to minus ky upon m. That means this is simple harmonic motion. And therefore, omega is root k by m, and therefore t is 2 pi root m by k. Simple. Where k is the, ab yahan force constant kahna chaho kaho, otherwise ek aur naam de sakte ho, spring constant. Theek hai? K is the spring constant. What k measures? Stiffness of the spring. Matlab spring kitna tagda hai. Theek hai? वो के मेजर करता है. अगर कोई स्प्रिंग बहुत लंबा होगा तो तगड़ा होगा, या छोटा होगा तो तगड़ा होगा. बना तो इसका मतलब अगर मैं स्प्रिंग को दो टुकड़ों में डिवाइड कर दूं, उसका जो स्प्रिंग कांस्टेंट, हर छोटे से टुकड़े बढ़ जाएगा. अगर बराबर टुकड़े होंगे तो डबल हो जाएगा. ठीक है, क्लियर है? हाँ, ये बात और है कि स्प्रिंग बनाते समय स्प्रिंग की बनावट पर भी के डिपेंड करता है कि स्प्रिंग में हम कितने मोटे. आपने देखा होगा रेलवे के जो व्हील्स होते हैं वहाँ जो स्प्रिंग लगे होते हैं, और रेनॉल्ट की स्प्रिंग जो पेन में होता है, कोई कंपैरिजन ही नहीं. ठीक है, लेकिन वो भी प्रेस होता होगा. वो भी जब आप रेल पे बैठते हैं देखते होंगे, रेल जब भी चलती है तो कभी जर्क आता है तो वो भी ऊपर नीचे करता है. इवन बाइक की जो स्प्रिंग होती है थोड़ी मोटी, तो स्प्रिंग की बनावट, यस नेचर, इसीलिए कहते हैं स्प्रिंग कॉन्स्टेंट डिपेंड्स अपॉन द नेचर ऑफ द स्प्रिंग. फाइन, इज इट ओके? एंड लेंथ एज वेल. फाइन, आई कैन नाउ कंबाइन द स्प्रिंग इन सीरीज एंड पैरेलल. व्हेन आई कंबाइन स्प्रिंग इन पैरेलल, this is how we combine. So if the spring constant is k1 and k2, then the net k happens to be k1 plus k2. But if I combine in series, so for series 1 upon k is 1 upon k1 plus 1 upon k2, just opposite to the formula of resistances which you have learned in class 10th. If you want to derive, very easy. Should I move on? Chhod dun? Theek hai. So series parallel. Let me focus on a case where suppose there are three springs and they are actually combined at some angle. Spring mass system at some angle. Let's take three springs like this. Just to make the symmetry, I am taking the spring constant identical. Once I change the symmetry, if I take k1, k2, k3, it is going to be difficult for maintaining the linear oscillation of this mass. Because of the k1, k2, k3 being different, they will have their own saying all the time. ठीक है, क्योंकि ज़्यादा stiff वाला spring क्या करेगा, मुश्किल से खींचेगा. So just to have a symmetry, I have taken k equal. ठीक है, now what will happen? If this angle is theta, suppose this angle is theta, then symmetry मैंने कहा, that means theta by 2 पे ये oscillate करेगा mass. If I press it backward and release it, it is going to oscillate and such that this mass comes in this line because of symmetry. So the angle here will be theta by 2 each. Got it? नहीं, पूरा theta था ये. ये नहीं, ये इक्वल है लेकिन थीटा नहीं है, अल्फा होके इक्वल है. ठीक है, इज इट ओके? अगर मैं एक सिचुएशन ले रहा हूं, ये क्योंकि देखो ये जो सिचुएशन है सर, वी कैन नॉट डाउनलोड द डॉक्यूमेंट. अच्छा,
probably technical team might help them. अगर आप ये कहो मेरे से कि सर इसके इसको इस मास को इधर ले जाके पुल करके छोड़ दो, तो इट विल बी डिफिकल्ट टू मेंटेन द लीनियर मोशन, एंड नो मोशन विच इज नॉट लीनियर वुड बी कैटेगरिकली डिस्क्राइब एज ऑसिलेटरी एंड सिंपल हार्मोनिक. तो आई विल बी डाइवर्टिंग फ्रॉम माई लाइन ऑफ एक्शन, इसलिए मैं डेलिबरेटली जानबूझ के इसके अगेंस्ट पुल किया हूँ ताकि ये लीनियर बना रहे, ठीक है. हाँ, इसको भी अगर मैं घुमा के स्प्रिंग यहाँ कर दूँ तो तुम्हारी मर्जी, तुम कहीं भी कर सकती हो. फिर अगर सारे एंगल बराबर कर दूँ तो इस मास को इधर कर लो पुल, चाहे इधर कर लो पुल, चाहे इधर कर लो पुल. तो अभी समझ ले केस. तो अब ऑब्वियसली व्हेन आई पुल इट हियर देयर विल बी अ फोर्स डेवलप बाय दिस स्प्रिंग एंड दैट फोर्स विल बी इन दिस डायरेक्शन. इफ द पुल इज एक्स देन दिस विल बी के एक्स. नाउ देयर विल बी division of this kx along the two springs, kx cos theta by 2 and kx cos theta by 2, sign nahi because they are not rectangular component. But if I ask you divide once at a time, aap kahoge sir dono ek sath kaise divide karu, mat karo ek sath, koi baat nahi, do once at a time. If I ask you that is kx ka is spring ka contribution kitna hoga, yahi to kahoge kx cos theta by 2, bhul jao ise. ab dobara puchta hu, ठीक है, इस केक का इसके अलॉन्ग कितना होगा, तो यही तो कहोगे कॉस. साइन को भूल रहे हो फिलहाल, क्योंकि साइन से हमें स्प्रिंग के अलॉन्ग कोई कंपोनेंट नहीं मिल रहा. अब स्प्रिंग के अलॉन्ग मैं इंटरेस्टेड क्यों हूं, क्योंकि स्प्रिंग के अलॉन्ग जो कंपोनेंट मिलेगा वही उस वाले स्प्रिंग का रिस्टोरिंग फोर्स कंसिडर कर सकता हूं, ठीक है. तो मुझे इस दोनों का रिस्टोरिंग फोर्स मिल गया, के एक्स कॉस थीटा बाई टू एंड के एक्स कॉस थीटा बाई टू, एंड देयरफॉर आई हैव गॉट नाउ नेट रिस्टोरिंग फोर्स के एक्स प्लस उन दोनों का रिजल्टेंट. एंड व्हाट विद दैट, के एक्स कॉस थीटा बाई टू का स्क्वायर प्लस के एक्स कॉस थीटा बाई टू स्क्वायर प्लस टू के एक्स कॉस थीटा बाई टू इंटू कॉस, जैसे करते हैं नॉर्मली, ठीक है. तो आप लिख लो नेट रिस्टोरिंग फोर्स कितना हो गया, के एक्स प्लस एफ डैज, वेयर एफ डैज इज के एक्स कॉस थीटा बाई टू का होल स्क्वायर, ठीक है, प्लस के एक्स कॉस थीटा बाई टू का होल स्क्वायर प्लस टू के एक्स कॉस थीटा बाई टू स्क्वायर कॉस थीटा. इफ यू नो एफ डैज, इफ यू नो एफ, एफ आ गया के टर्म्स में, ठीक है, इट विल ऑल्सो ए फंक्शन ऑफ एक्स ओनली, थीटा पता होना चाहिए, यू कैन फाइंड द नेट के ईजिली. फॉर एग्जाम्पल एक केस ले लो, अगर थीटा 90 डिग्री ले लूँ तो, सपोज करो थीटा 90 डिग्री है तो क्या होगा, ये तो जीरो हो गया, कॉस 45 वन बाय रूट टू का स्क्वायर वन बाय टू, तो ये के एक्स स्क्वायर बाई टू हो गया, ये भी के एक्स स्क्वायर बाई टू हो गया, तो ये के एक्स स्क्वायर हो गया, तो के एक्स स्क्वायर का बाहर के एक्स आ गया, तो के एक्स प्लस के एक्स टू के एक्स हो गया, ठीक है, ये हुआ ना के एक्स. सो लिख लो केस, ले लो एक अलग से केस ले लो, थीटा 90 का, थीटा 60 ले लो, थीटा 90 ले लो, मर्जी आपकी. इफ थीटा इज 90 डिग्री then f डैज is kx 1 by root 2 का होल स्क्वायर प्लस kx 1 by root 2 का होल स्क्वायर, ठीक है, which is kx only, and therefore what is f 2kx, and therefore what is k effective, k dash is 2k, and therefore what is time period, 2 pi root m by 2k, that is the answer. यहाँ तक ठीक है, यहाँ तक ठीक है. ये I have taken this x as a displacement of this mass, so this mass because of this spring will have a force equal to kx. I have resolved the kx along the two springs separately. So,
kx cos theta by 2, kx cos theta by 2, where this whole angle is theta. And then I calculated the net result along this. Okay? Total force, therefore, out of, for all the three springs will be kx because of this spring plus inka net, which is f dash. Net kaise nikaloge? Do force ka net kaise nikalte the vector mein? First ka square plus second ka square plus 2ab cos theta. Wahi kiya. Kx cos theta by 2 ka square plus this square plus 2kx cos theta by 2. Theek hai? Into kx cos theta by 2, isliye isko square kar diya into cos theta. Now, keeping the value of theta at different situation, jab bhi diya hoga, you can find the net result. One such case I have taken for theta equal to 90 degree. For all such cases where angle is large, it is no more SHM, sir. Note down, please. SHM happens to be only if the angle is small, then only you can approximate it and prove that the given example satisfies the standard equation where force is proportional to displacement. Theek hai bachcho? Next example bolo. Please wait. Acha. A tunnel is drilled along dia of earth. Diagram banalo. Let there is a tunnel and let at x distance from the surface a mass m is lying. Therefore, from the center of earth the distance would be r minus x. Since the center happens to be mean position, so displacement will be r minus x, that is equal to y. Let us first try to understand ki ye SHM kyun karega and then prove that what will be the time period. Diagram bana liya? Banalo. आज आप लोग इतने अच्छे बच्चे की तरह पढ़ रहे हो कि हमने ऑलमोस्ट SHM पूरा ही करा दिया, बस थोड़ा बचता है. कंटेंट काफी हुआ. अब नेक्स्ट टाइम वी माइट बिगिन देन वेव्स. क्वेश्चंस में ही तो होते ही प्रॉब्लम. SHM में ना पढ़ाते समय ये आसान लगता है, बट देन क्वेश्चंस में वहाँ प्रॉब्लम होती है कैसे, हाउ टू रिकॉग्नाइज द रिस्टोरिंग फोर्स किसी कॉम्प्लिकेटेड सिचुएशन में. चलो कोई नहीं, क्वेश्चंस भी करेंगे. कौन से? मैं ऑफलाइन था कुछ दिन तक, मैं था ही नहीं. आई वॉज ट्रेवलिंग अक्रॉस कंट्री. कभी कभार जब देखा होगा कर दिया होगा, बट आई वॉज वन आई थिंक एक बार जब आपका क्वेश्चन आया था, आई वॉज इन वाराणसी, देन नेक्स्ट वीक आई वॉज इन जम्मू, देन वैष्णो देवी, देन बैक टू दिल्ली, देन लास्ट वन वीक आई एम कंटिन्यूसली टेकिंग इंटरव्यूज ऑफ टीचर्स इन माई स्कूल, सो टिल 5 o'clock बिजी. आज भी somehow I got time. सो दोबारा भेजना प्लीज. सो what इज द वेट? What is the weight going to act? अरे मेरी भी कोई सुन लो यार. The weight is acting towards the center.
As you know, in gravitation you have done that, as we move below the surface of Earth, the gravity decreases. At the center, it becomes zero. Once I move down, then the weight starts acting in upward direction. That means the force which is bringing the ball down, that changes its direction once the ball goes below the mean position. So the first property is true. The first important property, the restoring force is directed towards the mean position. Let us move on and let us see that ye dusri property bhi true hai nahi hai. If I write this restoring force mg dash in terms of g dash jo gravitation mein kiya tha, so I can write mg dash as a restoring force which is equal to bolo mg 1 minus x upon r. Yaad hai? Theek hai? So this is mg r minus x upon r. R minus x is y. So this is mg upon r y. माइनस अगर नहीं भी लिखते हो तब भी कोई ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता. यू विल नॉट बी डिटेक्टेड एनी मार्क बिकॉज यू हैव प्रूव दैट फोर्स इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू डिस्प्लेसमेंट. सो गिवन एग्जाम्पल्स बिलोंग्स टू SHM. फाइंड के सो इफ के इज एम जी बाई आर देन ओमेगा जी बाई आर स्क्वायर रूट एंड देयर फोर टी 2 pi root r by g, so 84 minute is the time period of such hypothetical, in fact wo bhi hypothetical hi tha jo humne karaya. So all the hypothetical pendulum or the cases are giving you the maximum possible result of time period equal to 84 minute. Can we do it along the chord? Let's see. Let's drill a hole which happens to be along the chord. If this is the hole drill along the chord, say the chord is drilled at a depth x and the ball, the mass m is right here. सो एम जी बोलो एम जी किधर दिखाऊं. सो दिस इज एम जी हियर एम जी डैश से. सो द कंपोनेंट ऑफ एम जी इन दिस डायरेक्शन ओनली विल बी एक्टिंग एज अ रिस्टोरिंग फोर्स. द कंपोनेंट ऑफ एम जी इन दिस डायरेक्शन विल डेफिनेटली बैलेंस द नॉर्मल रिएक्शन. सो दिस कंपोनेंट बोलो क्या होगा. इफ दिस इज थीटा सो दिस कंपोनेंट विल बी नो थीटा ये एम जी कॉस थीटा ही होगा. mg dash cos theta and this will be mg dash sin theta. So I have got restoring force here as mg dash sin theta. If this is y, the displacement from the mean position, ठीक है. So if I continue, I can write m g dash क्या होगा. Let it be r minus x. चलो ये जो x मैंने यहां लिखा मान लो यही x यहां ऊपर से भी है तो बचा कितना r minus x. तो r minus x पे जो g होता है क्या होता है. g dash is g r माइनस एक्स अपॉन आर साइन थीटा. इतना ठीक है. r माइनस एक्स नाउ वाई इज r माइनस एक्स साइन थीटा. गॉट इट. दोबारा r माइनस एक्स हाइपोटेन्यूस हो गया. ये r माइनस एक्स यही है और ये y है. तो इस पर्टिकुलर ट्रायंगल में देखना ये r माइनस एक्स है और ये y है. ये r माइनस एक्स है ये थीटा है. ठीक है. तो y r माइनस एक्स साइन थीटा हो गया. इसका मतलब यहां r माइनस एक्स साइन थीटा जगह y लिख सकता हूं m g अपॉन r y. तो वो जो बड़े बड़े सवाल मैंने पूछे थे उनका जवाब आपके पास सामने है. इट इज नॉट गोइंग टू अल्टर वेदर यू ड्रिल
along the chord or along the dia. It is immaterial. The time period will remain same. ठीक है, कहीं नोट डाउन कर लो. ये बोर्ड में है, ये ऐसे कभी अगर आया क्वेश्चन जेई लेवल पे तो कर लेना. The time period will remain the same whether the tunnel is drilled along the chord or along the dia of earth. Along any chord or along any diameter of earth. What is the next case? We have time, we can do one more example. Time? 5 minutes? Ek question aur kar sakte. Ek numerical? एक न्यूमेरिकल कर लेते हैं. हाँ, जितना अभी तक किया उतना रिवाइज कर लेते हैं एक बार. ठीक है, चलो सब लोग बोलो, सब लोग बात करो मेरे से. एवरीबॉडी विल टॉक टू मी नाउ. आज तो आपने बहुत मेहनत किया. सो वी स्टार्टेड फ्रॉम ओके विच इज नॉट सिंपल. So we started from simple harmonic motion. What was the one by one, what was the conditions for any oscillatory motion to be simple harmonic? Okay, velocity of a simple harmonic motion ka formula bina dekh ke batao ge tab to maza nahi aayega. A cancel ho gaya tha, A y square. When is the velocity maximum at mean position or extreme position? What was the formula of acceleration of simple harmonic motion? Minus omega square into y, not a. A omega square happens to be the maximum acceleration. When the acceleration is maximum at mean or extreme position, why do we call the reference circle as a reference circle? Because we take the circular motion as a reference to derive the equation of simple harmonic motion. What is the equation of simple harmonic motion in terms of displacement? Plus minus phi. What is phi? Initial phase. What is omega t? Phase. Phase. Omega is? Angular frequency. Okay. What is expression of total energy of simple harmonic motion? So it's a constant. It doesn't change. So it remains constant, assuming that there is no loss elsewhere. Practically, this is not going to be true, because every SHM which up till now which I have taught has got damping. The damping is a phenomena where simple harmonic motion loses its energy because of the resistance offered by either medium or by the suspension or by the God-gifted parameters. But the damping is one of the essential obstacle for any. That is why if you oscillate a pendulum today and you search the oscillation after 1 month in the laboratory, I'm sorry, you'll find the pendulum absolutely at deadly rest position. So who had just stopped it? Laboratory was closed, lab assistant was not there. Okay, definitely because of the air resistance or maybe the point of suspension offering some resistance. So the damping is going to be a factor jo main next class mein karunga. And the damping ko khatam karne ke liye, if you apply a force from externally, then the resulting oscillation is known as forced oscillation. ठीक है, so the real oscillation जो अब तक कराता है, मैंने नाम नहीं लिया damping का, क्योंकि real को मैं ideal मानकर कराता गया, but the real one is damping. But damping is caused by some damped forces. If you apply external force into the oscillatory motion from outside, then the resulting oscillation is known as the forced oscillation. We'll touch upon these two tomorrow. ठीक है, और नेक्स्ट क्लास. आज बड़े बड़े सतर्क है बच्चे सारे. टुमारो बोलते हैं टुमारो. ओके, अच्छा, ओके, थैंक यू वेरी मच.